من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العلي العظيم درود شریف پڑھیے اللهم صل على وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلاة کے بعد منتظمین جلسہ نے مجھے یہ فرمایا ہے کہ میں آپ حضرات کے سامنے سورہ فاتحہ کا مختصر ترجمہ اور تفسیر پیش کروں، تو میں ان کی فرمائش کے مطابق مختصر طور پر سورہ فاتحہ شریف کا ترجمہ اور تفسیر پیش کروں گا. آپ حضرات بڑے سکون اور بڑے اطمینان کے ساتھ تشریف رکھتے ہوئے سنیں. وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم. سورہ فاتحہ ایک ایسی سورت ہے کہ امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتی ہیں کہ جو کچھ سارے قرآن میں ہے وہ سورہ فاتحہ میں ہے، اور فرماتے ہیں جو سورہ فاتحہ میں ہے وہ بسم اللہ شریف میں ہے، اور فرماتے ہیں کہ اگر میں بسم اللہ کی تفسیر کر دوں، صرف بسم اللہ کی تشریح اور تفسیر کروں تو اتنی کتابیں بن جائیں کہ ان کو 70 اونٹ نہ اٹھا سکے. یہ حضرت علی فرماتے ہیں. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جب حضرت علی کے علم کا یہ حال ہے کہ ایک بسم اللہ کی تفسیر کر دیں تو اتنی کتابیں بن جائیں کہ 70 اونٹ نہ اٹھا سکیں، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کا کیا عالم ہوگا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، انا مدینہ العلم و علی بابہا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کے دروازہ. جب دروازے کے علم کا یہ حال ہے تو شہر کے علم کا کیا حال ہو. اور بات کرنی پڑتی ہے، جو لوگ ہم سلام پڑھنے والوں کو مشرک اور بنتی کہتے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں تھا کہ اس دیوار کے پیچھے کیا رکھا ہو. کتاب میرے پاس موجود ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، براہین قاطعہ میں یہ لکھا ہوا ہے. تو میرے بزرگوں اور دوستوں، سورہ فاتحہ کی 7 آیتیں ہیں اور قرآن کریم کی 7 منزلیں ہیں. جو کچھ سارے قرآن میں ہے وہ سورہ فاتحہ میں ہے. تو میں اس مختصر سے وقت میں آپ حضرات کے سامنے کیا بیان کر سکتا ہوں، اور میرا علم بھی بہت محدود اور کم ہے،
तो मैं मुख्तसर तौर पर मोटी मोटी चंद चीजें आप हजरात के सामने पेश करूं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो पालने वाला है जहानों। अलहम्द, हम्दुन ये मस्दर है, इसका माना है तारीफ करना। हम्द के माना तारीफ। हमारी मुकद्दस मजहबी किताब कुरान शरीफ शुरू होती है तो लफ्ज़े हम्द से शुरू होती है, तारीफ से। कुरान शरीफ का पहला लफ्ज जो है उसमें हम्द है, तारीफ है। और अल्लाह तबारक व तआला का नाम नामी व इस्म गिरामी है महमूद, तारीफ किया हुआ। हमारे नबी करीम अलैहिस्सलाम के नाम हैं अहमद, मोहम्मद, हामिद, महमूद। इन सब का मादा भी हम्दी है। हमारे नबी करीम अलैहिस्सलाम को कयामत के दिन जो मकाम मिलेगा उसका नाम है मकामे महमूद। और हमारे नबी करीम अलैहिस्सलाम के हाथ में जो झंडा होगा उसका नाम है लिवाउल हम्द, हम्द का झंडा। और ये हुजूर की उम्मत जो है इसका नाम है हम्मादून, बहुत ज्यादा तारीफ करने वाले। तो अब आप देखिए, कुरान के शुरू में भी हम्द, तारीफ। अल्लाह ताला महमूद, नबी करीम हामिद, अहमद, महमूद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन सब का मादा हम्द यानी तारीफ। हुजूर का मकाम मकामे महमूद, हुजूर का झंडा हम्द का झंडा। और हुजूर की उम्मत का नाम पहली किताबों में क्या था? हम्मादून, बहुत ज्यादा तारीफ करने वाले। तो मियां, हम इसी वास्ते हुजूर अलैहिस्सलाम की तारीफ करते रहते हैं कि हमारे कुरान का सबसे पहला लफ्ज जो है वो हमें तारीफ का सबक देता है। और बाद लोगों को तारीफ अच्छी नहीं लगती, जहां हुजूर की तारीफ होती है वो बैठते ही नहीं, उनको अच्छी नहीं लगती। और यहां तो तारीफ के सिवा कुछ और है ही नहीं, यहां तो तारीफ ही तारीफ। अलहम्द, हम्द के ऊपर जो अलिफ लाम है इसके मुताल्लिक मुफस्सरीन फरमाते हैं कि अलिफ लाम जो होता है ये दो किस्म का होता है, एक होता है इस्तिगराकी और एक है अहदी या जिनसी। अगर अलिफ लाम को इस्तिगराकी लिया जाए तो मतलब ये होगा कि सब तारीफ, हर किस्म की तारीफ, जिस किस्म की तारीफ, जिस चीज की भी आप तारीफ करेंगे वो अल्लाह की ही तारीफ होगी। इसी वास्ते तर्जमा क्या है? सब तारीफ किसके लिए है? अल्लाह के लिए। तो ये क्यों है? देखो, चीज की तारीफ हकीकत में उसके बनाने वाले की तारीफ होती है, सनात की तारीफ साने की तारीफ होती, साने बनाने वाला, और जो चीज उसने बनाई है उसको मसनू कहते हैं, बनाई हुई चीज सनत। तो सनत की तारीफ यानी चीज की तारीफ हकीकत में उसके बनाने वाले की तारीफ होती है। कोई शख्स बहुत अच्छी चीज बनाए तो जब आप उसकी तारीफ करेंगे तो हकीकत में वो तारीफ बनाने वाले की होती है। तो अल्लाह ताला ने ये सब चीजें पैदा की है, जमीन, आसमान, चांद, सूरज, सितारे, इनमें से जिस चीज की भी आप तारीफ करेंगे हकीकत में वो अल्लाह की तारीफ है,
क्योंकि इन सब चीजों का पैदा करने वाला और इनके अंदर हुस्न जमाल और कमाल रखने वाला अल्लाह है, तो इन चीजों की तारीफ हकीकत में अल्लाह की तारीफ हुई। जब आपने ये सुन लिया तो अब समझ लो कि जब चांद की तारीफ अल्लाह की तारीफ है, सूरज की तारीफ अल्लाह की तारीफ है, तो मुस्तफा की तारीफ भी अल्लाह की तारीफ है। औलिया अल्लाह की तारीफ ये अल्लाह की तारीफ है, अंबिया की तारीफ ये अल्लाह की तारीफ है, हुजूर अलैहिस्सलाम की तारीफ ये अल्लाह की तारीफ है, क्योंकि नबियों वलियों को हुस्नो जमाल कमालात अता फरमाने वाला अल्लाह है, तो उनकी तारीफ हकीकत में अल्लाह की ही तारीफ। तो जो लोग नबियों वलियों की तारीफ नहीं करते, मालूम हुआ वो अल्लाह की तारीफ नहीं करते, क्योंकि हकीकत में तो वो अल्लाह की तारीफ और वो करते ही नहीं। और अल्लाह की तारीफ वही करेगा जो नबियों वलियों की तारीफ करेगा, क्योंकि नबियों वलियों की तारीफ हकीकत में अल्लाह की तारीफ। हुजूर अलैहिस्सलाम की तारीफ देखिए, अल्लाह ताला ने नबी करीम अलैहिस्सलाम का नाम क्या रखा। हुजूर के दो जाती नाम हैं, अहमद और मोहम्मद। सब कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अहमद के माना है बहुत ज्यादा तारीफ करने वाला, सबसे ज्यादा तारीफ करने वाला। और मोहम्मद के माना है बहुत ज्यादा तारीफ किया हुआ। तो यहां मैं एक नुक्ता बयान करता हूं, ये मोहब्बत भरा नुक्ता है, किसी को पसंद आए तो रख ले, अगर ना पसंद आए तो बेशक वापस कर दे। देखिए, मुजर्रद मादा है हमदुन मसदर, और मुजर्रद मादे से इसमें फाइल बनाए तो बनेगा हामिद, तारीफ करने वाला। और इसमें महमू इसमें मफ़ऊल बनाए तो बनेगा महमूद, तारीफ किया हुआ। और जब मुजर्रद मादे में हरूफ ज्यादा हो जाए तो माने भी ज्यादा हो जाते, क्योंकि मानो हरूफ की ज्यादती मानों की ज्यादती पर दलालत करती। तो मुजर्रद मादे हम्द से इसमें मफूल है महमूद, और जब इसको बाबे तफईल में ले जाएंगे तहमीद, तो फिर इसमें मफूल बनेगा मोहम्मद। तो महमूद के माना है तारीफ किया हुआ, और मोहम्मद के माना है बहुत ज्यादा तारीफ किया हुआ। अल्लाह का नाम महमूद है, नबी करीम अलैहिस्सलाम का नाम मोहम्मद। हजरत हसान इब्ने साबित रदी अल्लाह ताला अन्हो, जो हुजूर के सहाबी हैं, वो फरमाते हैं वसक्का लहू मिन इस्मिही लियुजिल्लहू फज़ुल अर्श महमूद वहादा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत हसान हुजूर के सहाबी फरमाते हैं अल्लाह ताला ने नबी करीम का नाम अपने नाम से निकाला है, अर्श वाले रब का नाम है महमूद और ये नबी करीम अलैहिस्सलाम है मोहम्मद। अल्लाह का नाम क्या है महमूद, और महमूद के माना क्या है तारीफ किया हुआ। और हुजूर का नाम है मोहम्मद, और मोहम्मद के माना है बहुत ज्यादा तारीफ किया हुआ। तो नुक्ता ये बताना था कि चाहिए ये था कि मोहम्मद नाम अल्लाह का होता, क्योंकि अल्लाह की तारीफ तो हर शय करती है, हालांकि हर शय नबी करीम की तारीफ नहीं करती। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है वइन मिन शयइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही, कोई चीज ऐसी नहीं मगर वो अल्लाह की तस्बीह करती है उसकी तारीफ के साथ। इस आयत से पता चला कि अल्लाह की तस्बीह और तहमीद, अल्लाह की तारीफ हर चीज करती, हर शय करती, हालांकि हर शय हर चीज नबी करीम की तारीफ नहीं करती। तो अल्लाह की तारीफ तो हर चीज करती है, तो चाहिए था कि मोहम्मद नाम अल्लाह का होता। ये क्या बात है कि अल्लाह ने नबी करीम का नाम मोहम्मद रखा है,
तो ये नुक्ता अर्ज करता हूं, सुनो, हर चीज अल्लाह की तारीफ करती है, मगर अल्लाह की तारीफ करने वालों में कोई खुदा भी है, कोई खालिक भी है नहीं, इसलिए कि खालिक उसके सिवा कोई और है ही नहीं, खुदा उसके सिवा कोई और है ही नहीं। तो अल्लाह की तारीफ हर चीज करती है, मगर अल्लाह की तारीफ करने वाली सब मखलूक है, अल्लाह की तारीफ करने वालों में कोई खुदा नहीं है। और नबी करीम अलैहिस्सलाम की तारीफ मखलूकात भी करती है और खुदा भी करता है। मालूम हुआ कि अल्लाह की तारीफ करने वालों में कोई खुदा नहीं, मगर मुस्तफा की तारीफ करने वालों में खुदा भी है। और बोलो, अल्लाह की तारीफ के बराबर किसी की तारीफ हो सकती है? 70,000 मखलूक ऐसी और पैदा हो जाए, उन सब की तारीफ को जमा कर लो, तो उनकी तारीफ अल्लाह की तारीफ के बराबर नहीं हो सकती। तो अल्लाह नबी करीम अलैहिस्सलाम की तारीफ करता है, अल्लाह की तारीफ करने वालों में कोई खुदा नहीं, क्योंकि उसके सिवा कोई खुदा है ही नहीं। नबी करीम अलैहिस्सलाम की तारीफ करने वालों में खुदा भी है। तो फरमाया, प्यारे, इसलिए मैंने तेरा नाम मोहम्मद रखा है कि तेरी तारीफ मैं करता है। और मखलूकात भी नबी करीम की तारीफ करती है। तो याद रखो, मखलूकात की तारीफ की जेहत से नबी करीम महमूद है। हुजूर का नाम महमूद भी है, तो महमूद क्यों है? कि मखलूकात आपकी तारीफ करती है, मखलूकात की तारीफ की वजह से आप महमूद हैं, और अल्लाह आपकी तारीफ करता है इस जेहत से आप मोहम्मद हैं। तो मियां, जिसकी अल्लाह तारीफ करे उसकी मैं और आप क्या तारीफ कर सकते हैं? आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद रजा फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ऐ रजा खुद साहिबे कुरान है मद्दाहे हुजूर, ऐ रजा खुद साहिबे कुरान है मद्दाहे हुजूर, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की, तुझसे कब मुमकिन है फिर मदहत रसूलुल्लाह की। जिसकी तारीफ अल्लाह करे उसकी तारीफ बंदा क्या कर सकता है? सुनो सुनो, हुजूर की तारीफ अल्लाह करता है और अल्लाह की तारीफ मखलूकात करती। तो बोलो, मखलूकात को फना है या नहीं? तो जब मखलूक फना हो जाएगी तो अल्लाह की तारीफ कौन करेगा? मालूम हुआ कि वो वक्त आ सकता है जबकि अल्लाह की तारीफ करने वाला कोई ना रहे, लेकिन वो वक्त नहीं आ सकता जबकि मुस्तफा की तारीफ करने वाला कोई ना रहे, क्योंकि मुस्तफा की तारीफ करने वाला अल्लाह है, अल्लाह बाकी है, वो हमेशा बाकी है, तो मुस्तफा की तारीफ भी हमेशा बाकी है। हुजूर की तारीफ कभी खत्म नहीं हो सकती, क्योंकि अल्लाह हुजूर की तारीफ करता है। जो हुजूर की तारीफ को खत्म करेंगे या मिटाने की कोशिश करेंगे वो खुद मिट जाएंगे। आला हजरत फरमाते हैं, मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे। आदा दुश्मनों को कहते हैं। मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे, न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा, न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा। और फरमाते हैं, तेरा चर्चा क्यों नहीं मिट सकता? वजह क्या है? वरफाना लका जिक्र रखा है साया तुझ पर। अल्लाह फरमाता है, मेरे हबीब, मैंने तेरे जिक्र को बुलंद कर दिया। तो बोलो, जिसका जिक्र अल्लाह बुलंद करे को नीचा कर सकता है? वरफाना लका जिक्र रखा है साया तुझ पर,
बोल बाला है तेरा, जिक्र है ऊंचा तेरा, बोल बाला है तेरा, जिक्र है ऊंचा तेरा। जब ये आयत उतरी वरफाना लका जिक्रक, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने जिब्रील अमीन से पूछा, जिब्रील इसका मतलब क्या है? कुर्बान जाइए प्यारी प्यारी अदाओं के, हैं? क्योंकि इसमें हुजूर की तारीफ थी ना, तो अपने मुंह से अपनी तारीफ करना जरा पसंद नहीं समझे, हैं? फरमाया जिब्रील इस आयत का क्या मतलब है? जिब्रील ने अर्ज किया, हुजूर मैं तो कासिद हूं आयत लाने वाला, मतलब इसका अल्लाह जाने या फिर आप जाने। तो फरमाया जाओ मेरे रब से पूछो, हुजूर ने जिब्रील से फरमाया जाओ मेरे रब से पूछो कि इसका क्या मतलब। जिब्रील अमीन गए, ये भी एक मसला ही है, देखा आपने, जरा फर्क पड़ गया ताल्लुक में तो अंधेरा। ये मसला है सबक हासिल कर, जरा फर्क पड़ गया, सोच जो है ना ऑन कर दो तो रोशनी, ऑफ कर दो इंजन, यूं और यूं, यूं हो जाए तो अंधेरा, यूं हो जाए तो रोशनी, इतना ही फर्क है बस जिनका यूं हो गया वो अंधेरा हो गया। ये भी एक नुक्ता ही है समझने। सुनो क्या अर्ज कर रहा था जिब्रील अमीन ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, या रब्बल आलमीन, तेरा हबीब ये फरमाता है कि इसका क्या मतलब है? वरफअना लका ज़िक्रक, जो आयत उतरी है मौला करीम, जो तूने आयत मुझ पर उतारी है, इसका मतलब क्या है? अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, जिब्रील जाओ मेरे हबीब से कह दो इसका मतलब ये है, इज़ा ज़ुकिर तो ज़ुकिर तमाई, कि मेरे महबूब जब मेरा जिक्र होगा तो मेरे जिक्र के साथ तेरा जिक्र भी हो। अभी बात पूरी नहीं हुई, अभी अल्लाह का फरमान बाकी है, जब मेरा जिक्र होगा मेरे साथ तेरा जिक्र भी होगा। नहीं नहीं, अल्लाह ने फरमाया जान तो तमाम ईमान बेजिक्र का माई, मेरे महबूब मैंने ईमान का मुकम्मल होना इस बात पर मौकूफ कर दिया है कि मेरे जिक्र के साथ तेरा जिक्र भी हो। जो मेरे जिक्र के साथ तेरा जिक्र नहीं करता उसका ईमान मुकम्मल नहीं है। जो मेरा जिक्र करे और साथ तेरा जिक्र न करे उसका ईमान मुकम्मल नहीं। नहीं, अभी भी बात पूरी नहीं हुई, आगे भी फरमाने खुदाबंदी है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया जाल तो का जिक्र मिन जिक्री फमन जकरा का जकरानी, ऐ मेरे महबूब मैंने तेरे जिक्र को अपना ही जिक्र ठहरा दिया है, जिसने तेरा जिक्र किया उसने मेरा ही जिक्र किया। शिफा शरीफ इमाम काजी अय्याद रहमतुल्लाह अलैह उठा कर देखो तो हुजूर का जिक्र अल्लाह का जिक्र है, और जहां भी अल्लाह का जिक्र होता है वहां हुजूर का जिक्र होता है। आप कलमे में पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, साथ ही मोहम्मदुर रसूल, अजान में कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, साथ ही कहते हैं अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, कुरान में फरमाया अतीउल्लाह, साथ ही फरमाया अतीउर रसूल, लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह के जिक्र के साथ हुजूर का जिक्र। तो जो सिर्फ अल्लाह का जिक्र करें और साथ हुजूर का जिक्र ना करें, उनके बारे में आला हजरत का शेर सुनो, फरमाते हैं जिक्र खुदा जो उनसे जुदा चाहो मुनकिरो, जिक्र खुदा जो उनसे जुदा चाहो मुनकिरो, वल्लाह जिक्रे हक नहीं कुंजी सकर की है, जो जिक्रे खुदा हुजूर के जिक्र के बगैर है
आला हजरत फरमाते हैं वो अल्लाह का जिक्र नहीं बल्कि जहन्नम दोजख की कुंजी है, चाबी है। अरे जिक्र खुदा के साथ साथ जिक्र मुस्तफा भी करो, और जिक्र मुस्तफा हकीकत में जिक्र खुदा है। अल्लाह फरमाता है मेरे हबीब हर जगह मेरे जिक्र के साथ तेरा जिक्र हो। यहां एक बात करता, शायद किसी के दिल में ख्याल आए कि हर जगह अल्लाह के जिक्र के साथ हुजूर का जिक्र होता है, मगर जब जानवर जिबा करते हैं तो उस वक्त सिर्फ अल्लाह का ही नाम लेते हैं, हुजूर का नहीं लेते। बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, वहां तो हुजूर का नाम नहीं लेते। तो मियां जानवर को जिबा करते वक्त जो हुजूर का नाम नहीं ना लेते, उसमें एक हिकमत है, एक राज है। क्या राज है? उसकी गर्दन पर चल रही है छुरी, उसकी गर्दन पर छुरी चल रही है। तो अल्लाह फरमाता है किसी की गर्दन काटते वक्त मेरे महबूब का नाम ना ले, और किसी का खून बहाते वक्त, किसी की गर्दन पर छुरी चलाते वक्त रहमत वाले का नाम ना लेना, वरना छुरी नहीं चलेगी। इसी वास्ते देखो अल्लाह का भी नाम लिया जाता है ना, तो पूरी बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। अल्लाह फरमाता है मैं अगरचे रहमान और रहीम हूं, मगर उस वक्त मुझे रहमान और रहीम ना कहो, क्योंकि बज़ाहिर उस पर रहम नहीं हो रहा, बज़ाहिर तो उसकी गर्दन पर छुरी चल रही है। तो वहां जो सरकार का नाम नहीं लिया जाता, उसमें ये राज है, हिकमत है। समझ में आई बात? अल्लाह का नाम रहमान और रहीम नहीं, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाह अकबर नहीं। अल्लाह फरमाता उसकी तो गर्दन कट रही है, वो तो चीख रहा बेचारा, और उसकी छुरी फेर रहे हो, तो उस वक्त मुझे भी रहमान और रहीम ना कहो, ना मेरे रहमत वाले नबी का नाम लो, क्योंकि बज़ाहिर उसकी गर्दन कट रही है, छुरी चल रही है, तो मेरा नाम लो, तो जाती नाम ले लो। बाहर सूरत अर्ज ये कर रहा था कि हुजूर का जिक्र अल्लाह का जिक्र है, और हुजूर का जिक्र कभी खत्म नहीं हो सकता। जिसका जिक्र अल्लाह करे उसको कौन खत्म कर सकता है? वरफाना अल्लाह का जिक्र का है साया तुझ पर, बोल बाला है तेरा जिक्र है ऊंचा तेरा, वाह क्या जूदो करम है साहेबतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। तो मैं अर्ज ये कर रहा था अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सब तारीफ अल्लाह के वास्ते है जो पालने वाला है सारे जहानों का। तो जिस चीज की भी तारीफ करो हकीकत में अल्लाह की तारीफ है, क्योंकि उस चीज को पैदा करने वाला और काबिले तारीफ बनाने वाला अल्लाह है। इस लिहाज से नबियों वलियों की तारीफ अल्लाह की तारीफ, नबियों वलियों की तारीफ अल्लाह की तारीफ है। जरा गौर करना अल्लाह की शान क्या है, रब्बुल आलमीन। अल्लाह की शान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह है रब्बुल आलमीन। और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और कुरान शरीफ उसकी शान क्या है, वज़िकरा लिल आलमीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन। नसीहत अल्लाह की शान क्या है, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, अल्लाह है रब्बुन नास। और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वमा अरसलनाका इल्ला काफ्फतन लिन्नास, अल्लाह रब्बुन नास हुजूर काफ़तन लिन्नास। और कुरान शरीफ शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास, कुरान
हुदल लिन्नास, नबी करीम काफतल लिन्नास, अल्लाह ताला रब्बुन नास, अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन, और कुरान ज़िक्रा लिल आलमीन, और नबी करीम रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसके पजो पालने वाला है सारे जहानों का। ये जो है ना अल्लाह, ये जात हमेशा बाकी। अल्लाह पहला हरफ अलफ हटा दो तो लिल्ला, फिर भी अल्लाह ही। पहला लाम हटा दो लहू, लहू माफिस समावत, फिर भी अल्लाह ही। लाम हटा दो तो हू, फिर भी अल्लाह ही। तो अल्लाह तबारक व ताला हमेशा बाकी है, हय्यो कय्यूम है। सुनो अल्लाह, ये अल्लाह का जाती नाम है। कितने अरब है? चार। अल्लाह चार अरब। मोहम्मद कितने अरब है? चार। उधर भी चार हरफ, इधर भी। अल्लाह के नाम में दो लाम है, हुजूर के नाम में दो मीम। लाम के बाद कौन सा हरफ है? मीम। जिस तरह लाम के बाद मीम है, इस तरह अल्लाह के बाद मुस्तफा। सुनो सुनो, अल्लाह के नाम का दूसरा लाम जो है वो मुशद्दद है, उसमें तस्दीद है। दूसरा लाम मुशद्दद। हुजूर के नाम की दूसरी मीम मुशद्दद। अल्लाह लिखो तो उस पर भी तस्दीद, हुजूर का नाम लिखो तो ये तस्दीद जो है ये ऐसी है जैसे ताज हो। तो अल्लाह फरमाता महबूब मुझ पर उलूहियत का ताज है, तुझ पर खत्मे रिसालत का ताज। मैं इलाह होके माबूदों के ला शरीक हूं, तू मोहम्मद होके ला शरीक है। ना मेरे जैसा कोई है, ना तेरे जैसा कोई। मैं खालिक होके ला शरीक हूं, तू मखलूक होके ला शरीक। मैं इलाह होके ला शरीक हूं, तू मोहम्मद होके माबूद आबिद होके ला शरीक। अल्लाह माबूद होकर ला शरीक, नबी करीम आबिद होकर ला। ना रब का कोई शरीक है, ना रसूलुल्लाह का कोई शरीक। जिस तरह किसी को रब का शरीक ठहराना ये शिर्क है, इसी तरह किसी को रसूलुल्लाह का शरीक ठहराना ये भी शिर्क है। वो है शिर्क फिल उलूहियत, ये है शिर्क फिर रिसालत। जो अल्लाह के साथ बराबरी करता है वो भी मुशरिक, जो हुजूर के साथ बराबरी करता है वो भी मुशरिक है। हुजूर अलैहि सलातु वस्सलाम भी अपने औसाफ में ला शरीक है, कोई शरीक नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सब तारीफ उस अल्लाह की वास्ती है जिसके पालने, जो पालने वाला है सारे जहानों का। एक मरतबा जरा दुरूद शरीफ पढ़ लें। अर्रहमान अर्रहीम, बड़ा रहम करने वाला, बड़ा मेहरबान। पहले अल्लाह का जाती नाम आया अल्लाह, उसके बाद सिफाती नाम रहमान और रहीम। रहमान का इतलाक, लफ्ज़े रहमान का इतलाक मुफस्सरीन लिखते हैं गैरुल्लाह पर जायज नहीं, लेकिन रहीम का इतलाक ये रसूलुल्लाह पर हुआ है। बिल मोमिनीना रऊफुर रहीम, अल्लाह भी रहीम है, नबी करीम भी रहीम है। अल्लाह भी रऊफ है, इन्नल्लाहा बिन्नासे लरऊफुर रहीम, नबी करीम बिल मोमिनीना रऊफुर रहीम। बोलो इन दोनों आयतों पर ईमान रखोगे या एक पर? दोनों पर रखते हुए क्या कहोगे? अल्लाह लोगों पर
रऊफ रहीम। दूसरी आयत पर ईमान रखते हुए क्या कहोगे? नबी करीम मोमिनों पर रऊफ रहीम। अल्लाह भी रऊफ रहीम, नबी करीम भी रऊफ रहीम। अल्लाह भी रहीम, नबी करीम भी रहीम। तो कोई सुनने वाला कहे भाई ये तो शिर्क हो गया कि जो सिफतें अल्लाह की थी वो तू हुजूर के लिए मान रहा है। रऊफ रहीम तो अल्लाह और तू रऊफ रहीम नबी करीम को कह रहा है, तो ये शिर्क नहीं। क्यों? कि हर मुसलमान का ये अकीदा है कि अल्लाह रऊफ रहीम है जाती तौर पर, हकीकी तौर पर। उसको किसी ने रऊफ रहीम बनाया नहीं, वो किसी के बनाने से रऊफ रहीम नहीं बना। और नबी करीम रऊफ रहीम है अल्लाह के बनाने से। अगर अल्लाह आपको रऊफ रहीम ना बनाता तो आप रऊफ रहीम ना होते। तो अल्लाह की सिफतें जाती, हुजूर की सिफतें अताई। अल्लाह की सिफतें कदीम अजली अबदी, हुजूर की सिफतें अजली अबदी नहीं बल्कि हादिस। अल्लाह का रऊफ रहीम होना उसकी शान के मुताबिक, नबी करीम का रऊफ रहीम होना नबी करीम की शान के मुताबिक। अल्फाज एक है, हकीकत में बराबरी नहीं। मालूम हुआ कि सिर्फ अल्फाज के बोलने से शिर्क लाजिम नहीं आता जब तक के हकीकी बराबरी मुराद न ली। इससे एक मसला समझो, समझने के लिए एक आयत और पेश करूं। अल्लाह ने अपनी शान में फरमाया इन्नल्लाह काना समीअन बसीरा, बेशक अल्लाह ताला समी भी है और बसीर भी है। समीअन बसीरा, समी के माने सुनने वाला, बसीर के माने देखने वाला। अल्लाह ने अपनी शान में क्या फरमाया? समीअन बसीरा। यही अल्फाज अल्लाह ने इंसान के मुतल्लक फरमाए, फजअलनाहु समीअन बसीरा, हमने इंसान को समीयो बसीर बनाया। जो अल्फाज उधर आए वही अल्फाज इधर आए, तो क्या ये शिर्क हो गया? अल्लाह भी समीयो बसीर है और बंदा भी समीयो बसीर है या नहीं? अल्फाज एक है मगर हकीकत में बे इंतहा फर्क है। अल्लाह का समीयो बसीर होना जाती तौर पर, हकीकी तौर पर। बंदे का समीयो बसीर होना अताई तौर पर। अल्लाह की सिफतें गैर मखलूक, बंदे की सिफतें मखलूक। अल्लाह की सिफतें अजली अबदी कदीम, बंदे की सिफतें हादिस। अल्लाह का समीय बसीर होना अल्लाह की सिफतें अल्लाह की शान के मुताबिक, बंदे की सिफतें उसकी हैसियत के मुताबिक, मगर अल्फाज एक है। मालूम हुआ महज लफ्जों के बोलने से बराबरी नहीं हो जाती जब तक के नियतन बराबरी मुराद ना ली जाए। अगर कोई ये कहे कि बंदे का समीय बसीर होना बिल्कुल अल्लाह की तरह है तो यह शिर्क, लेकिन ये किसी मुसलमान का अकीदा नहीं है। इसी तरह इल्मे गैब का लफ्ज एक है, हम कहते हैं अल्लाह को इल्मे गैब है, हम कहते हैं रसूलुल्लाह को इल्मे गैब है, सुनने वाला कहता है शिर्क हो गया। शिर्क कैसे हो गया? मुसलमान का ये अकीदा है कि अल्लाह जाती तौर पर जानता, नबी करीम अताई तौर पर जानता। अल्लाह का इल्म गैर मखलूक है, हुजूर का इल्म मखलूक है। अल्लाह का इल्म कदीम है, हुजूर का इल्म हादिस है। अल्लाह का इल्म ला महदूद है, हुजूर का इल्म अल्लाह के मुकाबले में महदूद है। जब इतने फर्क हुए तो बराबरी ना हुई, जब बराबरी ना हुई तो शिर्क भी नहीं। मगर ये लोग ना किसी की नियत को देखें, ना किसी के अकीदे को देखें, लफ्ज सुना नहीं और इन्होंने शिर्क का फतवा छोड़ा नहीं। तो मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपको समझा रहा हूं ताकि जिन्होंने शिर्को बिदत की मशीन चलाई हुई है, दुकान खोली हुई है, कहीं आप फंस ना जाएं और आपको सही हकीकत मालूम हो जाए। हम उनको कुछ नहीं कह रहे, वो जिन बातों की बिना पर हमें मुशरिक बिदती बनाते हैं हम उन बातों की वजाहत करते हैं ताकि आप लोगों को पता चल जाए और आप अपनी जगह मुतमईन हो जाएं कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुशरिक बिदती नहीं है। क्योंकि हमारा ये अकीदा है कि नबियों वलियों को जितने भी कमालात, जितनी भी कुदरतें हासिल हैं वो सब अल्लाह की दी हुई, अल्लाह की अता की हुई है। और अल्लाह की दी हुई अता की हुई मानना हरगिज हरगिज शिर्क नहीं। जो इसको शिर्क कहता है वो जाहिल है, उसको शिर्क की तारीफ ही मालूम। अर्रहमा,
الرحیم, وہ رحمان بھی ہے رحیم بھی, بہت زیادہ رحم کرنے والا مہربان. اللہ تعالی رحمان اور رحیم, اس کی رحمت, اس کی رحمت بے انتہا, اس کی رحمت کی یہ شان ہے. اللہ خود فرماتا ہے ورحمتی وسعت کل شیء, میری رحمت ہر چیز کے شامل حال, ہر چیز کو گھیرے ہوئے. ذرا ایک اس آیت کو ذہن میں رکھو, ورحمتی وسعت کل شیء, اللہ کی رحمت ہر چیز کو گھیرے ہوئے. اور دوسری جگہ اللہ فرماتا ہے ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, اللہ کی رحمت محسنوں کے قریب ہے. معلوم ہوا جو غیر محسن ہیں ان کے قریب نہیں. تو اب ان دونوں آیتوں میں آپ تطبیق کیسے دیں؟ ایک جگہ فرمایا میری رحمت ہر چیز کو گھیرے ہوئے, ورحمتی وسعت کل شیء, اور ایک جگہ فرمایا کہ اللہ کی رحمت محسنوں کے قریب ہے. تو جو محسنوں کے قریب ہے وہ اللہ کی رحمت خاصہ ہے, اور جو ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے وہ رحمت عامہ ہے, وہ رحمت عامہ ہے. کیونکہ اللہ کی رحمت عامہ بھی ہے اور اللہ کی رحمت خاصہ بھی ہے. رحمت خاصہ کا حصہ محسنوں کو ملتا ہے, ہر ایک کو نہیں ملتا. دیکھیے یہ زمین ہے, زمین سے نکلنے والی پیدا ہونے والی ہزاروں قسم کی اشیاء, پھل میوے جنسیں غلے, اور یہ معدنیات, کیا کیا کچھ نکل رہا ہے, کہیں سے سونا نکل رہا ہے, کہیں سے ہیرے نکل رہے ہیں, کہیں سے لوہا نکل رہا ہے, کہیں سے کچھ نکل رہا ہے. یہ جو چیزیں ہیں زمین اور زمین سے پیدا ہونے والی اشیاء, پانی, ہوا, چاند, سورج, ستارے, ان کی روشنی, دنیا کا مال, ظاہری خوبصورتی, حسن و جمال, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دنیا کی دولت, دنیا کا عیش, یہ وہ سب چیزیں ہیں جن کا تعلق رحمت عامہ کے ساتھ, اور ایک ہے رحمت خاصہ. رحمت خاصہ نبوت, صدیقیت, شہادت, صالحیت, ایمان, اسلام, تقوی, پرہیزگاری, عرفان یعنی معرفت, اللہ کی محبت, اس کے پیاروں کی محبت. تو یہ چیزیں جو ہیں ان کا تعلق رحمت خاصہ کے ساتھ ہے. یہ رحمت ہر ایک کو نہیں ملتی, جو اللہ تعالیٰ کے محسن ہیں ان کو ملتی ہے, جو صالحین ہیں جو نیک ہیں. نبوت تو حضور کی ذات پر ختم ہو گئی, یہ نعمت خاصہ تو اب کسی کو نہیں مل سکتی, باقی نعمتیں آج بھی مل سکتی. تو ان دونوں میں دو کا ذکر ہے, رحمان اور رحیم, رحمت خاصہ اور رحمت عامہ. رحمان میں رحمت خاصہ کا ذکر ہے, رحیم میں رحمت عامہ کا ذکر ہے. وہ رحمان بھی ہے وہ رحیم بھی ہے, کسی کو خاص رحمت عطا فرماتا ہے, کسی کو عام رحمت عطا فرماتا ہے. تو وہ رحمان بھی ہے اور وہ رحیم بھی. وہ رحمان رحیم, اس کا نبی رؤوف الرحیم اور رحمت للعالمین. آگے کیا فرمایا, مالک یوم الدین, مالک ہے جزا کے دن کا, فیصلے کے دن کا, قیامت کے دن کا. یہاں میں نے ایک بات کرنی ہے, ذرا توجہ سے سننا. اللہ تعالی قیامت کے دن کا مالک ہے, مالک یوم الدین مالک ہے قیامت کے دن کا. یہ ترجمہ ایسا ہے یعنی جو با محاورہ نتیجت ہے. دین کے معنی جزا کے بھی آتے ہیں, فیصلے کے بھی آتے ہیں, کیونکہ اس دن اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کرنا ہے, جزا سزا دینی ہے, تو اس دن کا وہ مالک. آپ کیا کہتے ہیں, مالک یوم الدین, مالک ہے جزا کے دن کا, قیامت کے دن کا. تو کیا دنیا کے دنوں کا مالک نہیں؟ بولو,
दुनिया के दिनों का वो मालिक नहीं है, दुनिया के दिनों का भी मालिक है, रातों का भी मालिक, दिनों का भी मालिक, रातों का भी मालिक, बल्कि हर शय का मालिक। तो फिर उसको मालिक यौमिद्दीन क्यों कहते? अब कोई इस आयत को पढ़े तो कहे नहीं जी वो तो क्यामत के दिन का मालिक है, दुनिया के दिनों का मालिक नहीं है, है? तो हम कहेंगे ये जाहिल है, इसने समझा नहीं। अल्लाह ताला दिनों का भी मालिक, रातों का भी मालिक, बल्कि हर शय का मालिक है, फिर मालिक यौमिद्दीन क्यों कहा? सुनो, हकीकत में वो हर शय का मालिक है, उसके मालिक होने में कोई शुबा नहीं, मगर इस दुनिया में लाखों की तादाद में ऐसे इंसान हैं जो उसको मालिक नहीं मानते। वो तो मालिक है, मगर इस दुनिया में लाखों ऐसे हैं जो उसको मालिक नहीं मानते। मसलन जो काफिर है वो अल्लाह को मानते ही नहीं, तो जब अल्लाह को ही नहीं मानते तो उसको मालिक क्या मानेंगे, हैं? वो तो मालिक है, मगर इस दुनिया में लाखों इंसान हैं जो अल्लाह को मालिक नहीं मानते। कयामत के दिन उसके मालिक होने का ऐसा जहूर होगा कि जो दुनिया में मालिक नहीं मानते थे वो भी मानेंगे। मसलन अल्लाह ताला कयामत के दिन इरशाद फरमाएगा, लिमनिल मुल्कुल यौम, बोलो आज के दिन का मालिक कौन है, आज के दिन की बादशाही किसके वास्ते है? लिमनिल मुल्कुल यौम, बोलो आज की बादशाही किसके वास्ते है, आज के दिन का मालिक बादशाह कौन है? और तख्तों पर बैठ के मगरूर होने वालों, नमरूद और फिरौन बनने वालों, खुदाई के दावे करने वालों, बोलो आज किसकी बादशाही है? कोई बोलेगा? किसी को हिम्मत और जुरत होगी? नहीं। अल्लाह खुद ही फरमाएगा, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज की बादशाही अल्लाह वाहिद कहार के वास्ते। तो मालिक यौमिद्दीन इसलिए कहते हैं कि कयामत के दिन उसके मालिक होने का पूरा पूरा जहूर होगा, और जो दुनिया में उसको मालिक नहीं मानते थे वो भी मानेंगे, मगर उस दिन का मानना नफा नहीं देगा, नफा उसको होगा जो यहां माने, क्योंकि ये मानने का आलम है, वहां जजा सजा मिलनी है। अब मैं यहां एक बात शान मुस्तफा की भी करूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मिश्कात शरीफ के अंदर हदीस मौजूद है, सही हदीस है, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, आना सैयदो वुल्दे आदम यौमल कियामा, मैं कयामत के दिन सारी औलादे आदम का सरदार होऊंगा। आना सैयदो वुल्दे आदम यौमल कियामा, हुजूर फरमाते हैं कयामत के दिन मैं आदम की सारी औलाद का सरदार होऊंगा। तो ये कयामत के दिन की कैद क्यों लगाई? क्या दुनिया में आदम की औलाद के सरदार नहीं है? दुनिया में भी सरदार है, जब नबियों के सरदार हैं तो आदम की औलाद में नबी तो सबसे अफजल है, और दूसरी मखलूक तो नबियों से नीचे, तो जब वो नबियों के सरदार हैं तो बदरजाए आतम सारी औलाद ही आदम के सरदार हुए, तो दुनिया में भी हुजूर आदम की सारी औलाद के सरदार हैं, तो फिर कयामत के दिन की कैद क्यों लगाई कि मैं कयामत के दिन सरदार हूंगा? ये भी वही बात है मालिक यौमिद्दीन वाली। नबी करीम दुनिया में भी सरदार हैं, लेकिन इस दुनिया में लाखों करोड़ों अफराद हैं जो नबी करीम को सरदार नहीं मानते। जिस तरह अल्लाह को मालिक नहीं मानते, हुजूर नबी करीम को सरदार नहीं मानते, कयामत के दिन अल्लाह के मालिक होने का पूरा पूरा जहूर होगा, तो नबी करीम के सरदार होने का पूरा पूरा जहूर होगा। कयामत के दिन सरकारे दो आलम की शान देखकर जो लोग दुनिया में नहीं मानते थे वो भी सरदार मानेंगे, मगर उस दिन का मानना नफा नहीं देगा, नफा उनको होगा जो आज मानेंगे। इसी वास्ते आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, आज ले उनकी पना, आज मदद मांग उनसे,
आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर न मानेंगे कयामत में, अगर मान गया फिर न मानेंगे कयामत में, अगर मान गया। आला हजरत फरमाते हो मुनकिर आज मान ले, कयामत के दिन जो मानेगा तो उस दिन का मानना नफा नहीं देगा, आज मान ले। चुनाचे देखो ना, मुनाफिक बोलो जो हुजूर के जमाने में मुनाफिक थे, वो कलमा पढ़ते थे या नहीं, नमाज भी पढ़ते थे या नहीं, मस्जिदें भी, मस्जिद भी थी उनकी नहीं, सारे काम मुसलमानों वाले करते। हजरत अली के साथ जिन्होंने लड़ाई की थी खारजी, जिनको हुजूर अलैहिस्सलाम ने शर्रुल खल्क वल खलीका फरमाया कि अल्लाह की सारी मखलूक में सबसे ज्यादा बदतर लोग हैं, तो वो नमाज रोजे के इतने पाबंद थे कि हजरत अली के जो साथी थे वो कहते थे कि हमें कभी कभी ये ख्याल आता था कि जिन लोगों से हम लड़ते हैं, जिन लोगों से हम लड़ाई कर रहे हैं, बड़े पक्के नमाजी, कुरान इनके पास और ये बड़े परहेजगार, तो बाद लोगों को शुबा हो गया कि कहीं हम जहन्नमी ना हो जाए, ये तो बड़े नमाजी, बड़े परहेजगार, बड़े तरह के इस्लाम के पाबंद, और हम इनसे लड़ रहे हैं और इनको मार रहे हैं। तो बाद लोगों ने हजरत अली से कहा कि हजरत ये लोग तो बड़े नमाजी परहेजगार, इनकी शक्लें देखो, इनके माथों के मेहराब देखो, तो हम तो बड़े शक में, जहां है ना वो मामला सारा, आ जी दुरूस्त भी पढ़ लीजिए, तो हजरत अली करम अल्लाह ताला वजल करीम के साथ जो असहाब थे बाद लोग हैं उनमें ये तशवीश पैदा हो गई। हजरत अली ने इरशाद फरमाया ऐसा करो कि जिन लोगों को कत्ल किया है ना हमने, जो कत्ल हो चुके हैं उनकी लाशों को देखो, एक आदमी जिसके हाथ पर गोश्त उभरा हुआ है, गरुम्मा सा है, जैसे औरत का पिस्तान होता है ऐसे उसके हाथ पर गोश्त सा उभरा हुआ है, तो वो देखो कि इन कत्ल होने वालों में है या नहीं है, अगर वो हो तो समझ लो कि हम उन लोगों से लड़ रहे हैं और उनको मार रहे हैं जो अल्लाह की मखलूक में बदतर है, और हम अल्लाह की मखलूक में बेहतर, और अगर वो ना मिले तो फिर समझो कि जिन लोगों से हम लड़ रहे हैं और जिनको मार रहे हैं ये अल्लाह की मखलूक में बेहतर है। चुनाचे ढूंढा गया, खारजियों की लाशें जो देखी गई तो वो मिल गया जिसके हाथ पर वो गोश्त उभरा हुआ था। फिर हजरत अली ने असहाब को बुलाया, नबी करीम के असहाब को बुलाकर कहा कि सुनो, एक दिन नबी करीम अलैहिस्सलाम माल गनीमत तकसीम कर रहे थे, हुजूर माल तकसीम कर रहे, तो यही शख्स उसका नाम था जुल खैसरा, वो उठा और उठने कहा, उसने उठकर कहा कि ऐ मोहम्मद आपने अदल नहीं किया, माल तकसीम करने में आपने अदल नहीं किया, इंसाफ नहीं किया। हुजूर का चेहरा सुर्ख हो गया, आपने उसको फरमाया तेरे लिए खराबी और हिलाकत हो, तू मुझे कहता मैंने इंसाफ नहीं किया, अगर मैं इंसाफ नहीं करूंगा तो और कौन इंसाफ करेगा, कसम खुदा की रूए जमीन पर मुझसे बढ़कर इंसाफ करने वाला कोई नहीं है। हजरत उमर पास खड़े थे, उन्होंने तलवार म्यान से बाहर निकाली, हुजूर इजाजत हो तो इस बेईमान की गर्दन उतारूं, फरमाया अभी इसके मरने का वक्त नहीं आया, फरमाया अभी इसके मरने का वक्त नहीं आया, इसको मेरी उम्मत के बेहतरीन लोग कत्ल करेंगे,
जिस दिन ये कत्ल होगा और इसके साथ जो कत्ल होंगे वो अल्लाह की मखलूक में से बदतर होंगे और जो कत्ल करेंगे वो बेहतर होंगे। फिर हुजूर ने फरमाया इसकी नस्ल से लोग पैदा होंगे, इसकी नस्ल से लोग पैदा होंगे। हुजूर ने फरमाया उनकी निशानी ये है कि वो सलवारों के पैजामों के पांचे टखनों से ऊंचे ऊंचे रखेंगे, सर मंडाएंगे, सरों पर बाल नहीं रखेंगे कानों तक, और नमाजें इस तरह ठहरा ठहरा के पढ़ेंगे, लंबे लंबे रुकू सजदे के सच्चे मुसलमान उनको देखकर अपनी नमाजों को हकीर समझें। फरमाया जुबानें उनकी शक्कर से ज्यादा मीठी होंगी और दिल उनके भेड़ियों से ज्यादा सख्त होंगे। हुजूर ने फरमाया कुरान पढ़ेंगे मगर कुरान इस हलक से नीचे नहीं उतरेगा, जुबान पर कुरान होगा दिल पर उसका असर नहीं। हदीस भी पढ़ेंगे यकूलूना मिन कौल खैरिल बरिया, हदीस शरीफ भी पढ़ेंगे, कुरान भी पढ़ेंगे, हदीस भी पढ़ेंगे। और फरमाया के इस्लाम से ऐसे निकले हुए होंगे जैसे तीर शिकार से निकल जाता है, यानी तीर शिकार में लगता है ना तो लगकर निकल जाता है, यानी वो इस्लाम में दाखिल होकर भी इस्लाम से निकले हुए। हुजूर ने फरमाया उनसे बच के रहो, इसकी नकल से फरमाया पैदा होते रहे होते रहेंगे। और उनकी आखिरी जमात जो होगी वो दज्जाल के साथ मिल जाएगी। हुजूर ने फरमाया उनकी आखिरी, चुनाचे जब दज्जाल आएगा तो मदीने शरीफ के करीब आएगा, चाहेगा अंदर दाखिल होना दाखिल नहीं हो सके, फरिश्ते उसको रोक देंगे, दज्जाल मक्के और मदीने में दाखिल नहीं हो सकेगा। हुजूर फरमाते जिस दिन दज्जाल आएगा मदीने शरीफ के करीब खड़ा होकर कहेगा कि ये अहमद का शहर है, अंदर दाखिल होने की कोशिश करेगा मगर दाखिल नहीं हो सकेगा। हुजूर ने फरमाया उस दिन मदीने में 70,000 मुनाफिक होंगे और वो निकलकर दज्जाल के साथ मिल जाएंगे। मदीने से 70,000 मुनाफिक निकलेंगे और उस दज्जाल के साथ मिल जाए, मदीने शरीफ में 70,000 मुनाफिक फरमाया उस वक्त हों। याद रखो मदीने में कोई खबीस, कोई बदअकीदा, कोई पलीद नहीं रह सकता, नहीं रह सकता। हजरत मौलाना शाह अब्दुल हक साहब इलाहाबादी रहमतुल्लाह अलैह यही हदीस बयान कर रहे थे मदीने शरीफ में, हदीस का दर्श देते थे, यही हदीस आ गई कि अल मदीना तो कल की मदीना ऐसा है जैसे भट्टी होती है। तो जैसे भट्टी जो होती है वो हर चीज को जला देती है, इसी तरह मदीना भी गुनाहों को जलाकर पाक साफ कर देता है। और हुजूर ने फरमाया मदीने में खबीस नहीं रह सकता। जब उन्होंने ये हदीस पढ़ी तो एक मौलवी साहब ने कहा हजरत यहां तो बहुत से खबीस हैं। उन्होंने फरमाया क्यों मौलवी साहब मसला समझ में आ गया? कहने लगे हुजूर आ गए। फरमाया मदीने में कोई खबीस नहीं रह सकता क्योंकि मदीना तजुबा की जमीन उसको कबूल नहीं करती। जाहिर में तो कितने रहे मरने के बाद निकाल दिए जाते क्योंकि मदीने में कोई खबीस नहीं रह सकता है। तो मेरे दोस्तों ये असरार हैं, ये भेद हैं, सबकी समझ में नहीं आ सकते। लोग देखते हैं जाहिर को, लोग जाहिर को देखते। खाने काबे में 360 बुत पड़े रहे थे या नहीं? तो बोलो वो बुत खाने काबे में पड़े रहे तो क्या वली अल्लाह बन गए थे या बुत ही रहे थे? हैं? वो तो बुत ही रहे लेकिन खाने काबे की अजमत और शान में कोई फर्क आया? काबा काबा ही रहा। मालूम हुआ काबे में कोई खबीस चीज चली जाए वो खबीस ही रहेगी मगर काबे की अजमत और शान में कोई फर्क नहीं आएगा। इसी वास्ते हमारे पंजाब में एक बुजुर्ग हुए बड़े, हजरत सुल्तान बाहू कुद्दस सिर्रहुल अजीज, वो इतना जिक्र करते थे हु का कि उनका लकब ही हो गया बाहू।
باہو ہر وقت اللہ ہو ہو بڑے ذکر کرنے والے وہ فرماتے ہیں, پنجابی میں شعر ہے مگر میں ترجمہ آپ کو بتا دوں گا, وہ فرماتے ہیں تم میں آ تو تربوز نہ ہندے تے پامے مکیوں پھیر آئے ہوں اور کاواں دے پتر کدی ہنس نہ بن دے تے پامے موتی چوب چگائے ہوں. تمبا ایک پھل ہوتا ہے کڑوا سا, باہر جنگلوں میں لگتا ہے, اندرائن کا پھل بھی اس کو کہتے ہیں, بڑا کڑوا ہوتا ہے لیکن اس کی شکل ہوتی ہے خربوزے جیسی تربوز جیسی. تو وہ فرماتے ہیں اگر تمبے کو مکے میں لے جاؤ اور کعبے کا طواف کرا کے لے آؤ پھر بھی تمبا ہی رہے گا, تربوز نہیں بنے گا, تربوز نہیں بنے گا. اور فرماتے ہیں جو کوے کا بچہ ہے, کوے کا کوا جانتے ہو کہاں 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 کرتا ہے, تو فرماتے ہیں جو کوے کا بچہ ہے اس کو اگر موتیوں کی چوک چگا دو تب بھی کوا ہی رہے, ہنس نہیں بنے گا. تم یہ یاد رکھو لوگوں کو اصل حقیقت معلوم نہیں, کہتے اٹھے گئے نے اٹھو ہو کے آئے نے, اٹھے جان نال نہیں کوئی فرق پائے, جنہ چ رہنا ٹھیک ہوئے. جب تک دل ٹھیک نہ ہو, جب تک ایمان اور عقیدہ درست نہ ہو, وہاں جانے پر بھی بات نہیں بنتی. اسی کی بات بنتی ہے جس کے اندر ایمان ہے, جس کا عقیدہ درست ہے. خیر زمرن بات آ گئی, کہاں سے بات چلی تھی, شاخ پتا ہے کہاں سے نکلی تھی, عرض یہ کر رہا تھا کہ آلہ حضرت فرماتے ہیں آج مان لے, کل تو نے ماننا ہی ہے لیکن کل کا ماننا تجھے نفع نہیں دے گا. تو میں پتا ہے یہ بات کہاں سے چلی تھی, بات چلی تھی کہ حضور کے زمانے میں منافق کلمہ نماز سب کچھ کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے, اور حضور نے فرمایا جب دجال آئے گا 70,000 نکلیں گے اور دجال کے ساتھ مل جائیں گے. تو وہ ذوالخیسرہ جس کو حضرت علی اور حضرت علی کے ساتھیوں نے قتل کیا, جس کے ہاتھ پر وہ گرما سا تھا, تو جب حضرت علی نے نبی کریم کے اصحاب سے فرمایا کیوں بھائی تمہیں یاد ہے ایک دن حضور مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے تو اس نے کہا تھا کہ حضور آپ نے عدل نہیں کیا, انہوں نے کہا ہاں ہاں نہیں یاد. فرمایا تمہیں یہ بھی یاد ہے کہ حضور نے فرمایا تھا حضرت عمر سے کہ ابھی اس کے مرنے کا وقت نہیں آیا, میری امت کے بہترین لوگ اس کو قتل کریں گے, اور جس دن یہ قتل ہوگا یہ اور اس کے ساتھی بدترین خلق ہوں گے, تو کوئی شبہ نہ کرو یہ بدترین لوگ ہیں, ان کی ظاہری نمازوں شکلوں محرابوں کو مت دیکھ. تو میں کہہ رہا تھا وہ بڑے اسلام کے بڑے پکے مگر اندر معاملہ ٹھیک نہیں تھا, عقیدہ درست نہیں تھا. اب میں ایک بات کرتا ہوں, میں جو بات کرتا ہوں سنو, یہ محمد بن عبد الوہاب جو تھا جس کے ماننے والوں کو وہابی کہتے ہیں یہ اسی کی اولاد میں سے ہے, یہ اسی ذوالخیسرہ کی اولاد میں سے ہے جس کو جس نے حضور کو کہا تھا کہ یا رسول اللہ آپ نے عدل نہیں کیا, اور حضور نے فرمایا تھا اس کی نسل سے پیدا ہوتے رہے, یہ اسی کی نسل میں. چنانچہ یہ ابن عبد الوہاب جو تھا, ہم سنی بریلوی تو رہے نا ایک طرف, دیوبندیوں نے اس کے متعلق سنو کیا لکھا ہے, آج یہ اسی کو مان رہے. مولوی حسین احمد صاحب جن کو یہ لوگ مدنی کہتے ہیں جو ان کے بہت بڑے عالم تھے, انہوں نے اپنی کتاب اصحاب الساقب کے اندر لکھا ہے کہ یہ جو تھا ابن عبد الوہاب جب یہ بات کرتا تھا تو اس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہوتا تھا, خطبہ نہیں پڑھتے ڈنڈا ہاتھ میں لے کر, اس طرح ڈنڈا اس کے ہاتھ میں ہوتا تھا, اور یہ بات کرتے ہوئے کہتا تھا کہ یہ ڈنڈا نفع پہنچا سکتا ہے محمد نفع نہیں پہنچا سکتا. یہ مولوی حسین احمد نے لکھا ہے کہ یہ اس کا عقیدہ تھا, اس کے ماننے والوں کو وہابی کہتے ہیں. جو اس کے عقیدے تھے وہ کیا کہتا تھا, وہ کہتا تھا رسول اللہ کا روضہ بڑا بت ہے, اور اصحاب کے روضے اہل بیت کے روضے اولیاء اللہ کے روضے چھوٹے بت ہیں.
इनका तोड़ना उसी तरह वाजिब है जिस तरह बुतों का ढाना और तोड़ना। यही वजह है कि आप मदीने से जाकर देख लो, मक्के से जाकर देख लो, इन्होंने सारे रोजे ढा दिए हैं या नहीं? सहाबा अहले बैत के सब रोजे ढा दिए, ढाए हैं या नहीं? हुजूर के रोजे के ढाने का भी हुक्म दे दिया, ये हुजूर का रोजा भी गिरा दो, सबज गुंबद को भी गिरा दो। तो जो लोग गिराने के लिए आगे बढ़े उनको शेर नजर आए, शेरों ने झपट कर जो हमला किया तो उनमें से कुछ मर गए, कुछ बेहोश हो गए। जब होश में आए तो उन्होंने बताया, फिर किसी की जरूरत नहीं पड़ी आगे होने की, और अल्लाह ने अपने महबूब का सबज गुंबद बचाया। आपको क्या बताएं, आपको तो पता नहीं असल हकीकत। जिनको पता है जानबूझ के कोई जहर खा सकता है? चुनांचे मैं एक बात करता हूं फिर आगे चलता हूं। कोई शख्स हलवा बनाए, हलवा खाने से पहले आप लोग मीठा बनाते हैं ना, आप क्या कहते हैं? हलवा ही कहते हो, ठीक है, सुभान अल्लाह। हैं? हलवा बनाए, हलवा कितना? एक पाउंड। एक पाउंड से जरा ज्यादा हो तो हम पन उसको कहते हैं आधा शेर, हैं? हाफ किलो हलवा बनाए, उसमें एक तोला, एक चालीसवां हिस्सा जहर मिला दे, चालीसवां हिस्सा जहर मिला दे, और बाकी 39 तोले अच्छी चीजें, सूजी भी अच्छी है, घी भी अच्छा है, चीनी भी अच्छी है, पिस्ता, मगज बादाम और किशमिश और नारियल और जो मर्जी डाले, बड़ा मजेदार चांदी के वर्क ऊपर चपका दे, बड़ा लजीज मीठा हलवा बना के ले आए, मगर एक तोला अंदर जहर मिला दे और आपको कहे कि लो साहब खाओ। आप लगे खाने और इधर से मौलाना खतीब साहब तशरीफ ले आए कि ओ भाई हलवा ना खाना, इसमें जहर मिला हुआ है। तो बोलो, अगर आपको जान प्यारी होगी तो आप हलवा खाएंगे? और जिसने वो हलवा बनाया वो कहेगा जी जहर किधर है, कोई नजर आता है जहर? दिखाओ जहर कहाँ है, चांदी के वर्क देखो, किशमिश देखो, मगज बादाम देखो, नारियल देखो, घी देखो, सूजी देखो, अजी बड़ा लजीज है, बड़ा मीठा है, खाइए। मौलाना कहेंगे ओए मत खाना, हिलाक हो जाओगे, मर जाओगे। और जिसने हलवा बनाया वो कहेगा कि देखो भाई, तुमने एक तोले को देख लिया, बाकी 39 तोले चीजें छोड़ दी, एक तोले को सामने रख लिया और 39 तोलों को नजरअंदाज कर दिया। चलो मान लिया कि एक तोला जहर है, बाकी 39 तोले चीजें तो अच्छी है, मुकब्बी है, लजीज है, तुम ये छोड़ो खाओ, तो आप खाओगे? आप कहोगे 39 तोले फायदा नहीं पहुंचाएंगे, एक तोला बेड़ा गर्क कर देगा। तो जिसको जान प्यारी होगी वो किशमिश को नहीं देखेगा, मगज बादाम को नहीं देखेगा, वो जहर पर उसकी नजर होगी। इसी तरह हम मानते हैं कि बाद लोगों में बहुत सी अच्छी चीजें, उनकी दाढ़ियां, उनकी नमाजें, उनके रोजे, बज़ाहिर सारे 39 तोले चीजें अच्छी हैं, मगर एक तोला जो बदअकीदगी का जहर है वो बेड़ा गर्क कर देगा। अगर सुनना गौर से, तुम्हारी नजर है किशमिश पर, तुम्हारी नजर है मगज बादाम पर, तुम्हारी नजर है तैरते हुए घी पर, और हमारी नजर है जहर पर, वो जो अंदर छुपा हुआ है। बोलो जहर नजर आता है? जहर नजर नहीं आता, बाकी चीजें नजर आती हैं। तो जिनको पता नहीं वो जाहिर को देखकर फंस जाते, जिनको पता नहीं वो जाहिर को देखकर फंस जाती है, उनकी नजर जहर पर नहीं। और जो उनके दिलों के अंदर छुपे हुए अकीदों को जानते हैं वो उनसे कभी नहीं मिल सकते। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, बात दूर चली जा रही है, मैं ये कह रहा था कि आज मान लो, कल नहीं मानेंगे, मानने का दिन आज है, तो मुनाफिक मदीना तैयबा में होंगे 70,000,
दज्जाल के साथ मिल जाएंगे। तो अब जरा बात सुनना कयामत के दिन की, फिर आगे बढ़ते। कयामत के दिन जो ईमान वाले होंगे, ईमान वाले सच्चे मोमिन, उनके पास नूर होगा। अल्लाह फरमाता है यौम तरल मोमिनीना वल मोमिनाते यसा नूरुहुम बैना अयदीहिम व बियमानिहिम। कयामत के दिन तुम मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को देखोगे कि जब वो चलेंगे तो उनके साथ उनका नूर भी चलेगा। यसा नूरुहुम, चलेगा उनका नूर, बैना अयदीहिम, उनके आगे आगे, व बियमानिहिम, और उनके दाहने दाहने। मोमिन मर्द और मोमिन औरतें जब कयामत के दिन चलेंगे तो उनके आगे भी नूर होगा, दाएं भी नूर होगा। और मुनाफिकों का क्या हाल होगा, जिनके दिल में मर्ज है बाद एतकादी का। अल्लाह फरमाता है यौम यकूनुल मुनाफिकून वल मुनाफिकात للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم। कयामत के दिन मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें ईमान वालों से कहें, यौम यकूलुल मुनाफिकून वल मुनाफिकात लिल्लज़ीना आमनू। मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें ईमान वालों से कहेंगे, क्या कहेंगे, उनज़ुरूना, ओ ईमान वालों, ओ नूर वालों, हमारा हाल देखो, हम अंधेरे में, नक्तबिस मिन नूरेकुम, तो जरा मेहरबानी करो थोड़ा सा नूर हमें भी दे दो, हम भी तुम्हारे नूर में से थोड़ा सा ले ले। मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें ईमान वालों से कयामत के दिन नूर मांगे, ईमान वालों नूर हमें दे दो थोड़ा सा, तुम्हारे पास नूर है, आगे भी नूर, दाएं भी नूर, और हम तो अंधेरे में, तो थोड़ा सा नूर हमें भी दे दो। उनसे कहा जाएगा जाओ वापस दुनिया में चले जाओ, वहां जाकर नूर मांगो, यहां नूर नहीं मिलेगा, यहां तो जजा सजा मिलेगी, ये नूर वहां मिलता था, और मिलता था बारगाहे मुस्तफा से, और तुमने ना हुजूर को नूर माना और ना नूर मांगा। तुम तो कहते थे गैरुल्लाह से मांगना शिर्क है, अब हमसे मांग रहे हो, अब गैरुल्लाह से मांग रहे हो, दुनिया में तो कहते थे गैरुल्लाह से मांगना शिर्क है डायरेक्ट बराए रास्त, अब क्यों कहते हो ईमान वालों से कि हमें नूर दो। ईमान वाले कहेंगे वापस चले जाओ दुनिया में, कहीं लर्जे वराकुम, जाओ वापस लौट जाओ, सल्तम सुनूरा, वहां जाकर नूर मांगो, क्योंकि ये नूर मिलता था हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह, और किनको मिलता था, जो नूर मानते थे और नूर मान कर नूर मांगते थे। तुमने ना नूर माना ना मांगा, जब तुमने माना ही नहीं, मांगा ही नहीं, तुम्हें मिला भी नहीं, जब हुजूर की बारगाह से नहीं मिला तो हमसे कैसे मिल सकता, तो जाओ वापस लौट जाओ। ये नूर दुनिया में मिलता था, और किनको मिलता था, जो हाथ फैला के यूं कहते थे मैं गदा तू बादशाह, भर दे प्याला नूर का। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गदा तू बादशाह, भर दे प्याला नूर का, नूर दिन दूना तेरा आका, नूर दिन दूना तेरा मेरे मौला, नूर दिन दूना तेरा, दे दान सदका नूर का। और हुजूर की क्या शान है, जो गदा देखो लिए जाता है तोड़ा नूर का, जो गदा देखो लिए जाता है तोड़ा नूर का, नूर की सरकार है क्या इसमें तोड़ा नूर का, नूर की सरकार है
क्या इसमें तोड़ा नूर का। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों बात ये कह रहा था कि यहां नूर मान लो, यहां नूर मांग लो, कयामत के दिन मांगोगे तो नहीं मिलेगा। तो आला हजरत फरमाते हैं आज ले उनकी पना, आज मदद मांगुन से, आज ले उनकी पना और आज मदद मांगुन से, फिर न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। यहां मान लो तो हुजूर फरमाते हैं मैं कयामत के दिन सारी औलादे आदम का सरदार हूंगा। सरदार तो यहां भी है मगर कयामत के दिन सरकार के सरदार होने का पूरा पूरा जहूर होगा। अल्लाह ताला जब मकामे महमूद पर बिठाएगा सायबासका रब्बुका मकामम महमूदा, हुजूर जब मकामे महमूद पर बैठेंगे तो सब हुजूर को मानेंगे, उस दिन सब मानेंगे। तो जिस तरह अल्लाह के मालिक होने का पूरा पूरा जहूर कयामत के दिन होगा, इसी तरह नबी करीम के सरदार होने का पूरा पूरा जहूर कयामत के दिन होगा। तो मालिक यौमिद्दीन इसलिए कहते हैं कि उसके मालिक होने का पूरा पूरा जहूर होगा तो कयामत के दिन होगा। अल्लाह ताला कयामत के दिन फैसला करेगा, अदल करेगा। ऐसा फैसला होगा किसी को शक शुबे इतराज की गुंजाइश नहीं रहे। जो कुछ हम कर रहे हैं ना सब लिखा जा रहा है। अल्लाह ने दो फरिश्ते मुकरर किए किरामन कातिबी, सुबह आते हैं फजर के वक्त असर तक, और जो असर के आते हैं असर को आते हैं वो फजर तक। 24 घंटे में दो मर्तबा ड्यूटी बदलती। जो कुछ हम करते हैं सब लिखते हैं। जो दाई तरफ है वो नेकियां लिखता है, जो बाई तरफ है वो बुराइयां लिखता है। अल्लाह की रहमत देखो, जब कोई बुराई का इरादा करता है ना तो वो लिखने लगता है, तो नेकियां वाला कहता है ठहर जा, अभी इसने की तो नहीं ना बुराई, शायद बाद आ जा। लेकिन नेकी का कोई इरादा भी कर ले तो फटाफट लिख लेता। सुभान अल्लाह, ये उसकी शान रहमत है। रहमत हक बहाना नहीं जोयद, बहाना नहीं जोयद। अल्लाह की रहमत बहाना ढूंढती है, कीमत नहीं मांगती, उससे बढ़कर रहम करने वाला कर। ये खामियां कोताहियां तो हमारी तरफ से ही, बेवफा हम हैं, उस जैसा कोई करीब नहीं। ये बुजुर्ग जो होते हैं ना बुजुर्ग, कसम खुदा की इन्होंने नचोड़ निकाला, अतर निकाल के रख दिया। हजरत शेख अत्तार रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिन्होंने किताब लिखी तज़किरतुल औलिया, बड़ी मशहूर बुजुर्ग थी, उनकी एक और किताब है जिसका नाम है मंतिकत तौर, उसमें एक शेर लिखा, वो कमाल कर दिया। क्या शान है इन बुजुर्गों की। तो फरमाते हैं कि खल्क तरसद अब तो मन तर समझे खुद, ऐ मौला मखलूक तो तुझसे डरती है मगर मैं तो अपने आप से डरता हूं। देखो बज़ाहिर कैसा शेर है, लेकिन दूसरा मिसरा सुनोगे तो पता चलेगा। मौला मखलूक तुझसे डरती मगर मैं, खल्क तरसद अब तो मन तर समझे खुद, किस तो नेकी दीदाम वज खेश बद। इसलिए कि मौला मैंने जब भी देखा तेरी तरफ से कर्म ही देखा, तेरी तरफ से रहम ही देखा, तूने तो हमेशा कर्म ही किया, तूने तो हमेशा मेहरबानी फरमाई, और मैंने अपनी तरफ से जब भी देखा बुराई को ही देखा। तो मौला तू तो बड़ा वफादार है, तू तो बड़ा रहीम है, तू तो बड़ा करीम है, मैं ही बुरा हूं। तो डरना तो बुरे से चाहिए, तो तू बुरा नहीं, बुरा तो मैं हूं, इसलिए मैं तुझसे नहीं डरता, मैं तो अपने आप से डरता।
तो ये जफाएं हमारी तरफ से हैं, ये खताएं हमारी तरफ। वो तो करीम है, उसके कर्म की इंतहा नहीं, उसकी रहमत की इंतहा नहीं। ये खताएं ये जफाएं ये हमारी तरफ से है, उसके कर्म के तो दरिया बह रहे, दरिया बह, कोई इंतहा नहीं उसकी रहमत की उसके कर्म। तो मियां फायदा उठाओ, दरिया के पास रहकर भी कोई प्यासा रहे तो उसकी बदकिस्मत। अल्लाह इतना रहीम करी और हम उसकी नाफरमानी करें, उसके अहकाम को ना माने, तो फिर हम पर अफसोस, हम पर अफसोस। हमें अपने हालत को दुरुस्त करना है। मुसलमान बनो, फरमा बरदार बनो, हुजूर के गुलाम बनो। हुजूर की गुलामी बादशाही से बेहतर है। ये हीरे ये जवाहरात ये रुपए ये दौलत ये कोठियां ये बंगले ये कारखाने साथ नहीं जाएंगे। आज बंदा मर जाए सब कुछ यहीं रह जाए। साथ जाना है ईमान, साथ जाने हैं नेक आमाल, तकवा परहेजगारी, अल्लाह और अल्लाह के हबीब की मोहब्बत, इसने काम आना है। और ईमान यही है कि अकीदे दुरुस्त। और मैंने कई जगह आपको बताया, ईमान नाम है अकीदों के सही होने। अकीदे हो सही, आमाल हो दुरुस्त, तो नूर नला दो। तो मालिक यौमिद्दीन, मालिक जगा के दिन का, फैसले के दिन का ऐसा फैसला होगा। ऐ फरिश्ते सब कुछ लिख रहे, सब कार्रवाई मुकम्मल हो। ये हमारा जो है ना, रोज के आमाल जमा होते हैं, रोज नाम चा। ये जो कारोबारी अजरार हैं, अजरात होते हैं, इनके पास होते हैं ना बही खाता, आप क्या बोलते हैं, बुक्स, जिसमें आप सारा हिसाब रखते हैं। तो एक होता है रोज नामचा, फौरन लिख लिया ये आया ये गया, शाम को उसमें से निकालते कि आज बिक्री कितनी हुई, आमदनी कितनी, फिर टोटल मिलाते, नतीजा निकालते। तो ये फरिश्ते जो हैं, ये हमारे रोज के अमाल जमा करते जा रहे, वहां जमा हो रहे अल्लाह की बार। अल्लाह ताला सब की किताबें जिंदगी निकाले। अल्लाह फरमाता है, वनुखरे दोलाहू यौमल कयामते किताबन यल्काहु मंशूरा। कयामत के दिन हम हर इंसान की किताबें जिंदगी को निकालेंगे और वो किताब उसके गले में। वकुल्ल इंसान अलजमना होता के गले में किताब डाल दी जाएगी और उसको खोला जाएगा। जब इंसान अपनी किताबें जिंदगी देखेगा, अल्लाह फरमाएगा तू दुनिया में नावल पढ़ता रहा, अखबार पढ़ता रहा, किस्से कहानियां पढ़ता रहा, दूसरों के हालात पढ़ता रहा, तूने अपनी किताबें जिंदगी को ना पढ़ा। तो आज अपनी किताबें जिंदगी पढ़ कि तेरी कैसे गुजरी, तेरे दिन कैसे गुजरे, तेरी रातें कैसी गुजरी। आज अपनी किताबें जिंदगी पढ़। उस वक्त बंदा कहेगा कि हाय, इस किताब ने तो कोई छोटी बड़ी चीज छोड़ी ही नहीं, सब कुछ सामने आ गया। فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ। राई के दाने के बराबर अगर भलाई की होगी वो भी सामने आ जाए, उसको भी देखे, और राई के दाने के बराबर बुराई की होगी वो भी सामने आ जाए। तो उस दिन हिसाब किताब होना है। अल्लाह ने जजा और सजा देनी है, लेकिन अगर वो अदल करे, अगर वो अदल करे तो फिर तो हमारा ठिकाना नहीं। अगर अदल करे फिर हमारी बख्शिश नहीं हो सकती, बख्शिश होगी तो उसके फजल से, अदल से नहीं, फजल से। तो काफिरों के साथ होगा अदल, काफिरों के साथ अदल और मोमिनों के साथ फजल। अदल करे ता थर थर कंबल। एक बुजुर्ग शेर कहते हैं, बड़ा प्यारा शेर मगर है पंजाबी जुबान। अदल करेता थर थर कंबन
उचियां शाना वाले और फजल करता बख्शे जामन मैं जहे मुकाले। वो कहते हैं मौला अगर तू अदल करे तो फिर बड़ी ऊंची शान वाले भी कांपें लर्जें और अगर फजल करे तो मेरे जैसे गुनाहगार से आकार भी बख्शेगा। तो उस दिन फजल से ही बेड़ा पार होगा। बोलो किस चीज से? फजल। उसका फजल मांगो हर हालत में, उसका फजल मांगो। हदीस शरीफ में आता है एक बंदा ऐसा होगा जिसने कोई गुनाह नहीं किया हो, सारी जिंदगी में कोई गुनाह नहीं किया, नेकियां की, जब वो पेश होगा अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा इज़हबू बेअब्दीला जन्नती बेरहमती, ए फरिश्तों मेरे इस बंदे को मेरी रहमत से जन्नत में ले जाओ। तो वो कहेगा मौला रहमत, रहमत तो गुनाहगारों के वास्ते है, मैंने तो कोई गुनाह किया ही नहीं, मैं तो अपने अमलों के लिहाज से अपने अमाल की बिना पर अदल इंसाफ की बिना पर जन्नत का हकदार हूं, रहमत तो गुनाहगारों के वास्ते, मैं तो अदल से इंसाफ से क्योंकि मैंने कोई गुनाह किया ही नहीं तो मैं जन्नत का हकदार हूं। अल्लाह फरिश्तों से फरमाएगा इसको मीजान पर ले चलो, जहां अमल तुलते हैं वहां ले। एक तरफ उसकी उम्र भर की नेकियां डाल दी जाएंगी, एक तरफ अल्लाह उसकी आंखें डाल देगा। आंखें भारी होंगी और उम्र भर की नेकियां कम होंगी। अल्लाह फरमाएगा ये आंखें हमने तुझे अपने फजल से दी बगैर किसी कीमत के, बगैर मांगने के दी, और इनको तेरे इख्तियार में दे दिया कि जिस तरह चाहे जब चाहे इस्तेमाल कर, जब चाहे बंद कर, जब चाहे खोल, ऊपर देख, दाएं बाएं नीचे, 24 घंटे तू ये हमारी नेमत आंखें इस्तेमाल करता रहा। तो तेरी सारी उम्र भर की नेकियां इस हमारी एक नेमत आंख का भी बदला नहीं है, आंख के भी बराबर नहीं। और अभी कान बाकी हैं, नाक बाकी है, होंठ बाकी हैं, दांत, जुबान, हाथ, पांव, कुव्वत, तवानाई, तंदुरुस्ती, अकल, शऊर और जो कुछ तू खाता पीता रहा वो सब अभी बाकी है। अब ले आ पूरे कर। बेअदली, ए फरिश्तों अब मेरे इस बंदे को मेरे अदल के साथ जहन्नम में ले जाओ। पहले रहमत थी अब अदल है। अदल करें ता थर थर कंबन उचियां शाना वाले, फजल करे ता बख्शे जामन मैं जहे मुकाले। वो बंदा फिर रोएगा, मौला करीम मेरी खता माफ कर दी, मैं भूल गया, मुझसे गलती हो गई, मौला करीम माफ कर दीजिए, रो रो के माफी मांगेगा। मौला अपनी रहमत से बख्श दे, अपने फजल से बख्श दे, करम से बख्श दे, फिर उसकी बख्शिश होगी। अल्लाह फरमाएगा इस मेरे बंदे को मेरी रहमत से जन्नत में ले जाओ। तो बेड़ा पार होगा रहमत सबका ही। हुजूर नबी करीम से सहाबा ने पूछा या रसूल आपका भी रहमत से? फरमाया मेरा भी रहमत से। तो रहमत से ही बात बनेगी। तो ये जो लोग थोड़ी जी नमाजा पढ़ लेने ना, थोड़ी जी चंद नमाजें पढ़ लेते हैं तो मगरूर हो जाते हैं, हम बड़े नमाजी। इनको अपने अमलों पर बड़ा नाज है, शुक्र करो कि अल्लाह ने नमाज पढ़ने की तौफीक दी है, मगर उस पर मगरूर मत हो। हजरत अली करम अल्लाह ताला वजहुल करीम फरमाते हैं वो नेकी जो इंसान को मगरूर बना दे उससे वो गुना अच्छा है जो नादिमों पशेमान कर। ये जो है ना रोना नदामत, आज मौला में बड़ा गुना बड़ा से, ये अल्लाह को बड़ा पसंद। तो ये जो कहते हैं हम बड़े नेक हैं, हम यूं करते हैं, ये मगरूर गुरूर जो पहले बेड़ा गर्क कर देता है। हुजूर ने फरमाया जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में नहीं जाए। तो अल्लाह से उसका फजल मांगो।
मेरा ये मतलब नहीं है कि अमल ना करो, क्योंकि ये लोग उल्टा मफहूम ले लेते हैं। अमल करो, ये अमल जो करने के भी अल्लाह का फजल और रहमत ही है। अमल वही करता है जिस पर फजल और रहमत होती है, जो अमल नहीं करता समझ लो इस पर फजल और रहमत नहीं। अमल करो मगर अमलों पर नाज ना करो, नाज उसके फजल पर, नाज मुस्तफा की शफात पर करो, उनकी रहमत करो। जाहिद को अपने जोहदो इबादत पे है गुरूर, जाहिद को अपने जोहदो इबादत पे है गुरूर, और मुझको तेरे करम तेरी रहमत पे नाज है। एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, मिशकात शरीफ की हदीस। सहाबी कहने लगे या रसूल अल्लाह कयामत कब है, कयामत कब है? हुजूर ने फरमाया तूने कयामत के वास्ते क्या सामान तैयार किया है? तू जो कयामत का पूछ रहा है तो कयामत के लिए कोई तैयारी की है, कोई सामान तैयार किया है? क्या सामान तैयार किया है? कुर्बान जाइए उस सहाबी, हुजूर मेरे पास नमाजें तो ज्यादा नहीं है, अमल तो ज्यादा नहीं है, मगर आपकी मोहब्बत है। हुजूर आपकी मोहब्बत है, आपका इश्क रखता हूँ। नमाजें अमल ज्यादा नहीं है, मगर आपका इश्क और आपकी मोहब्बत है। हुजूर ने फरमाया अल मरो मा मना हब्बा, जा बेखौफ हो जा, तू कयामत के दिन उसी के साथ होगा जिससे तुझे मोहब्बत है। अगर तू हमारी मोहब्बत रखता है तो हमारे साथ हो। इनको अमलों पर नाज है, हम अल्लाह के फजल से अमल भी करते हैं मगर अमलों पर नाज नहीं, नाज मुस्तफा के करम पर है, नाज अल्लाह की रहमत पर। अल्लाह ताला अपने फजलो करम से अपने हबीब के सदके हमें बख्शे और हमें माफ करे, हमारे सारे गुनाह माफ करे। दूर चली गई बात। मालिक यौमिद्दीन, मालिक है जजा के दिन का, यहां तक अल्लाह की सिफत। अब बंदा दरख्वास्त पेश कर, ये दरख्वास्त पेश करने के आदाब होते हैं ना, जब आप किसी हाकिम के पास जाकर दरख्वास्त पेश करते हैं तो पहले लिखते हैं बा हुजूर फैज़े गंजूर जनाब फलां फलां दाम इकबाल हो जी जनाब आली गुजारिश कम तरीन की। ये है पहले उसके अलकाब लिखते हो फिर बाद में गुजारिश। अब यहां तक तो अलकाब थे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब गुजारिश शुरू हुई इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन रहता है, ये बड़ा अहम मसला। इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते, व इय्याका नस्तईन, और हम तुझसे ही मदद मांगते। हमारे मुखालिफिन इस आयत को बहुत पढ़ते और क्या कहते हैं, कहते हैं कि जिस तरह अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत करना शिर्क है, इसी तरह अल्लाह के सिवा किसी और से मदद मांगना भी शिर्क है। क्योंकि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और अल्लाह के सिवा कोई मददगार नहीं। हम पांचों वक्त नमाज में कहते हैं या का नाबुदो व या का नस्ताई, ऐ अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते और तुझसे ही मदद मांगते। तो जब नमाज में पांचों वक्त ये कहते हैं तो फिर तुम गैरों से क्यों मदद मांगते? फिर रसूलुल्लाह से मदद मांगते हो, गौसे आजम से मदद मांगते हो, नमाज में तो ये कहते हो तुझसे ही मदद मांगते, तो ये शिर्क। इस सिलसिले में मैं अर्ज करता हूं मेरे दोस्तों बुजुर्गों, जरा गौर करना, इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह है। ला इलाहा इल्ला अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। किसी लिहाज से भी आप गैर अल्लाह की इबादत करेंगे तो वो शिर्क होगा।
लेकिन मदद की दो किस्में हैं, इबादत की किस्में नहीं है, मदद की दो किस्में, एक है हकीकी और एक है मजाजी। असल में है एक ही बात, लेकिन मैं बताऊंगा। हकीकी मददगार अल्लाह है, अंबिया औलिया अल्लाह की मदद के मजहर है, उनसे अल्लाह की मदद का जहूर होता है, यानी अल्लाह की मदद का जरिया और वसीला है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का मतलब यह है कि हम तेरी ही इबादत करती हैं, तेरे सिवा किसी को माबूद नहीं मानते। वाई या का नस्ताईन, और माबूद मानकर तुझसे ही मदद मांगते हैं, हकीकी मददगार तुझे ही समझते हैं। दूसरों से मदद मांगते हैं तो उनको हकीकी मददगार नहीं समझते, तेरी मदद का जरिया और वसीला समझते हैं। ये है असल मतलब, और अगर कोई इस असल मतलब को ना माने तो फिर आइए जरा बात करें। जिस तरह अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत करना शिर्क है, उसी तरह किसी और से मदद मांगना भी शिर्क। तो बोलो भाई, अल्लाह के सिवा किसी जिंदे की इबादत करना जायज है? ना जिंदे की, ना मुर्दे की, ना करीब की, ना बईद। अल्लाह के सिवा किसी और की अगर इबादत करेंगे, चाहे वो जिंदा हो, चाहे मुर्दा हो, चाहे करीब हो, चाहे दूर हो, तो वो शिर्क। तो फिर इसी तरह ये भी कहना पड़ेगा कि अल्लाह के सिवा किसी और से अगर आप मदद मांगेंगे, चाहे वो जिंदा हो, चाहे वो मुर्दा हो, चाहे करीब हो, चाहे बईद हो, वो भी शिर्क। जिस तरह अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, इसी तरह अल्लाह के सिवा कोई मददगार नहीं। तो बोलो, जिंदा माबूद हो सकता है? जो करीब बैठा वो माबूद हो सकता है? इसी तरह कोई जिंदा मददगार भी नहीं होगा, कोई करीब बैठा हुआ भी मददगार नहीं होगा। तो अगर आप किसी जिंदे से मदद मांगेंगे तो भी मुशरिक हो जाएंगे, मुर्दे से मांगेंगे तो भी मुशरिक हो जाएंगे, करीब से मांगेंगे तो भी मुशरिक, दूर वाले से मांगेंगे तो भी मुशरिक, क्योंकि अल्लाह के सिवा जब कोई मददगार है ही नहीं, वही मददगार है। तो चाहे कोई जिंदा हो, चाहे कोई मुर्दा हो, चाहे करीब हो, चाहे बईद हो, वो सब अल्लाह के सिवा है। तो फिर जिससे भी आप मदद मांगेंगे आप मुशरिक हो जाएंगे। अगर ये तर्जमा करें तो इनका भी कोई मुसलमान नहीं रहेगा। बोलो, ये भी गैरों से मदद मांगते हैं या नहीं है? फिर ये कहते हैं, ये तकसीम करते हैं, जब इनकी पकड़ करते हैं ना हम, कि भाई तुम भी मदद मांगते हो, लड़ाई हो जाए तो पुलिस से मदद मांगते हो, मुकदमा बन जाए तो वकील से मदद मांगते हो, बीमार हो जाओ तो डॉक्टर हकीम से मदद मांगते हो, इलम पढ़ना हो तो उस्ताद से मदद मांगते हो, नज़र कमज़ोर हो जाए तो ऐनक से मदद मांगते हो, सर्दी लगे तो लिहाफ से मदद मांगते हो, गर्मी लगे तो पंखा छोड़ देते हो, और उसके साथ साथ तुमने अपनी तकरीर आवाज़ लोगों तक पहुंचानी हो तो लाउड स्पीकर की मदद मांगते हो, तबलीग करने जाना हो तो बड़े बड़े सेठों से मदद मांगते हो, मदरसे चलाने हो और जनाब चंदे लेने हो तो बोलो मदद मांगते हैं या नहीं, के ज़कात सदकात दे के हमारी मदद करो। तो जब अल्लाह के सिवा कोई मददगार ही नहीं, तो फिर किसी तरह भी गैर अल्लाह से मदद मांगोगे तो वो शिर्क होगा, तो फिर ये भी मुशरिक होंगे। चुनांचे देवबंद के बानी मौलवी मोहम्मद कासिम साहब नानोतवी, जो इनके सबसे बड़े, वो हुजूर नबी करीम से मदद मांग रहे हैं। वो कहते हैं, मदद कर ऐ करमे अहमदी के तेरे सिवा, नहीं है कासिम बेकस का कोई हामीए कार। वो भी नबी करीम से मदद मांगे, या रसूल मेरी मदद करो, आपके सिवा मेरा कोई मददगार। इनके फतवे से इनके ही बड़े मुशरिक हो गए। मौलवी मोहम्मद कासिम नानोतवी के पीरो मुर्शिद, मौलवी अशरफ अली साहब थानवी के पीरो मुर्शिद, मौलवी रशीद अहमद गंगोई के पीरो मुर्शिद, हाजी इमदादुल्ला साहब महाजरे मक्की, वो देखो क्या कहते हैं। वो कहते हैं, या मोहम्मद मुस्तफा फरियाद है, ऐ हबीबे किबरिया फरियाद है, सख्त मुश्किल में फंसा हूँ आजकल, ऐ मेरे मुश्किल कुशा फरियाद है। वो भी हुजूर से मदद मांग रहे हैं,
मुश्किल कुशा भी मान रहे, इनके फतवे से वो भी मुश्रिक। मौलवी अशरफ अली साहब खान भी अपनी किताब नशरुद्दीन में हुजूर से मदद मांगते, या शफी अल इबादे खुज बे यदी लैसा फिल इस्तिरारे मोतमदी। देखो या भी कह रहे हैं, हम या कहें तो हम पर शिर्क का फतवा लग जाता है, अगर इंसाफ वाले हैं तो इनको चाहिए ना भी उन पर भी फतवा लगाए, वो भी या कह रहे हैं, तो जब उन पर नहीं लगाते हम पर लगाते हैं तो मालूम हुआ कि इन्होंने फतवे शिर्क के हम गरीबों के लिए रखे हुए हैं, इनके बड़े सब कुछ खा पी जाएं तो हलाल, सब कर जाएं तो हड़प, और हम बेचारे यार सूला कहें तो हमें पर शिर्क का फतवा। अफसोस अफसोस, इंसाफ करते हो तो इंसाफ करो। मौलवी अशरफ अली साहब कहते हैं, या शफी अल इबादे खुज बे यदी, ऐ बंदों की शफात करने वाले मेरी दस्तगीरी कर, मेरा हाथ पकड़, ले सफिल इस्तिरारे मोतमदी। इस मुसीबत के वक्त में कोई मेरा ऐसा नहीं है जिस पर मैं इत्माद करूं, आप मेरे मददगार हैं। बड़ा लंबा कसीदा है उनकी किताब, हुजूर से मदद मांग रहे हैं। तो अगर इनका तर्जमा लिया जाए तो ये भी नहीं बचते। चलिए छोड़िए इनको भी और मुझको भी, कुरान पढ़ के देखिए कुरान क्या कहते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, ए ईमान वालो अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। या अय्युहल्लजीना आमनु कूनु अंसारल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह के मददगार बन जाओ। अल्लाह भी ईमान वालों से मदद मांग रहा है, और ये कहते हैं जो गैर अल्लाह से मदद मांगे वो मुशरिक, इनके फतवे से रब भी मुशरिक। और रब भी मदद मांग रहा है या नहीं, है कुरान की आयत या नहीं, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, ये इन शर्तिया, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। तो अल्लाह फरमाता है कूनु अंसार अल्लाह, अल्लाह के मददगार बनो। अल्लाह हमसे मदद मांग रहा है कि तुम हमारी मदद करो, हम तुम्हारी मदद करें। अच्छा साहब, अल्लाह भी मदद मांग रहा है। आज मैंने जो दिन को तकरीर की थी उसमें बताया था, अल्लाह ने सारे नबियों से अहद लिया था, लतुमिनुन्ना बिही वला तंसुरुन्ना, ऐ नबियों तुम सब के सब मेरे रसूल पर ईमान भी लाना और उसकी मदद भी करना। उन्होंने कहा करेंगे। अल्लाह का हुक्म देना के मदद करना और उनका इकरार करना कि करेंगे, इस बात की दलील है कि नबी मदद कर सकते, अगर ना कर सकते होते तो अल्लाह उनको हुक्म ही ना देता। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वैनिस्तनसरुकुम फअलैकुमुन्नसर, अगर कमजोर लोग तुमसे मदद मांगे तो तुम पर लाजिम है कि उनकी मदद करो। अल्लाह हमें फरमाता है कमजोरों की मदद करो। अगर अल्लाह के सिवा कोई मदद कर ही नहीं सकता तो अल्लाह हमें क्यों हुक्म दे रहा है मदद करो। जो मक्के शरीफ से हिजरत करके गए वो मुहाजरीन, जो मदीने शरीफ के रहने वाले, अल्लाह ने उनका नाम रखा अंसार। वस्साबिकून अल अव्वलून मिनल मुहाजरीन वल अंसार, अंसार के माना क्या है, मदद करने वाले। क्यों, वल्लदीना आवा नसर, उन्होंने मुहाजरीन को अपने घरों में पना दी और उनकी मदद की, अल्लाह ने उनका नाम ही रख दिया अंसार। हजरत ईसा अलैहि सलाम पर जब मुसीबत का वक्त आया, यहूदियों ने उनके कत्ल की साजिश की, ईसा अलैहि सलाम ने अपने हवारियों से फरमाया, मन अंसारी इल्लल्लाह, कौन है तुम में जो अल्लाह की राह में मेरी मदद करेगा। قال الحواریون نحن انصار اللہ, हवारियों ने कहा है ईसा अल्लाह की राह में हम तेरे मददगार हैं। तो अगर अल्लाह के सिवा किसी और से मदद मांगना शिर्क है तो बोलो ईसा अलैहि सलाम ने हवारियों से मदद मांगी या नहीं, तो इनके फतवे से तो ईसा अलैहि सलाम ही ना बचे, मैं और आप किधर बच सकते। हजरत सकंदर ज़ुल्करनैन ने अपने साथियों से फरमाया, आईनूनी बेकुव्वा, कुव्वत के साथ मेरी मदद करो। और सुनो हदीस शरीफ उठा कर देखो, इसने असीन के अंदर हदीस मौजूद है, हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब तुम जंगल में पहाड़ में सहरा में कहीं रास्ता भूल जाओ, जंगल है पहाड़ है सहरा है रास्ता भूल जाओ, पता नहीं किधर जाना है,
तो फिर क्या करो? हुजूर फरमाते हैं यूं पुकारो आई नूनी या इबाद अल्लाह, आई नूनी या इबाद अल्लाह, ऐ अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, ऐ अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो। हैं? तो अल्लाह के बाद ऐसे बंदे भी होते हैं जंगलों में पहाड़ों में जो नजर नहीं आते, ये औलिया अल्लाह की एक किस्म है, उनको कहते हैं रिजालुल गैब, रिजालुल गैब। चुनाचे जंगल पहाड़ में अगर कोई रास्ता गुम हो जाए इस तरह पुकारे खड़ा होके, लो देखो अगर अल्लाह के सिवा किसी और को या कह के पुकारना शिर्क होता तो नबी करीम क्यों फरमाते कि यूं कहो या इबाद अल्लाह है आई नूनी, है अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो। इनके फतवे से तो नबी करीम भी नहीं बचते। हुजूर फरमाते हैं अल्लाह के बंदों को या भी कहो ये भी कहो मेरी मदद करो, तो अब या का नस्ता इनके दर जाएगा। तो मानना पड़ेगा कि जो तर्जमा तफसीर मैंने आपके सामने पेश की है वो हक है, और मैंने जो तर्जमा तफसीर पेश की है वो मेरी अपनी नहीं, बुजुर्गान दीन ने यही लिखा। तफसीर अजीजी उठाकर देख लो, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ने, इय्याका नअबुदु हम तेरी ही इबादत करती है, वय्याका नस्ताईन और हकीकी मददगार समझ के तुझसे ही मदद मांगते हैं। अगर दूसरों से मदद मांगते हैं तो उनको हकीकी मददगार नहीं समझते बल्कि तेरी मदद का जरिया और वसीला समझ कर। चुनांचे ये भी गैरों से मदद मांगते कि चंदा दे के हमारे मदरसे की मदद करो, चंदा दे के हमारे इदारे की मदद करो। अगर अल्लाह के सिवा किसी और से मदद मांगना शिर्क है तो ये क्यों मांगते हैं? और तुम भी बड़े अजीब हो, जब तुमसे चंदा मांगने आया करें तो तुम आगे से कहा करो इय्याका नअबुदु वइय्याका नस्ताईन, कि अल्लाह के सिवा किसी और से मांगना तो शिर्क है, अब हमारे पास क्यों आए? चुनांचे वो पंजाब में एक मौलवी आया, उसने तकरीर की, जिन्होंने बुलाया था वो सीधे साधे लोग थे। रात को उसने वाज शुरू कर दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई हाजत रवा नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई देने वाला नहीं। जो अल्लाह के सिवा किसी और से मांगे, जो अल्लाह के सिवा किसी और से उम्मीद रखे वो मुशरिक है। सारी रात लगा रहा वो भी सुनते रहे। सुबह हुई ना, जब जाने लगा वापस तो उनसे कहने लगा भाई मुसाफा करो। मुसाफे का मतलब समझते कि यानी मुझे कुछ नजराना हदिया दो। हैं? अरे मुझे कुछ दो, तुमने मुझे बुलाया, मैंने रात बात किया, मुझे कोई हदिया नजराना दो, मैं वापस जाऊं। उन्होंने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, जो अल्लाह के सिवा किसी और से मांगे वो मुशरिक है, जो अल्लाह के सिवा किसी और से उम्मीद रखे वो मुशरिक है। तो मौली साहब अब आप मुशरिक नहीं हुए, अब हमसे मांग रहे हैं हम गैरुल्लाह हैं या अल्लाह हैं? या तो हमें अल्लाह कहो तो मुशरिक, और अगर हम गैरुल्लाह हैं तो गैरुल्लाह से मांगना भी शिर्क। तो हमसे अब मांग रहे हो तो हमसे कोई उम्मीद ना रखो, जाओ ला इलाहा इल्लल्लाह, जाओ ये पढ़ते हुए। तो मियां हमें मुशरिक बनाते हैं और खुद जब इन पर मुसीबत आती है तो फिर देखा करो, ये जो कहते हैं ना डायरेक्ट रैग, जब इन पर मुसीबत आए देखो कितने जरिए वसीले इख्तियार करते। तेरी अटके तो वकीलों से करे इस्तिमदाद, तेरी अटके तो वकीलों से करे इस्तिमदाद, या गौस सुन के बिगड़ती है तबीयत तेरी। है? तेरी अटके तो वकीलों से करे इस्तिमदाद, तेरी अटके तो वकीलों से करे इस्तिमदाद, और या गौस सुन के बिगड़ती है तबीयत तेरी। इन पर जब मुसीबत आती है तो कितने हिले इख्तियार करती है। अभी मैंने सुना है कि मेरे मुतल्लक ये इन्होंने आपस में मशवरा किया कि आइंदा हम सरकार को दरख्वास्त देंगे कि इसको यहां आने का वीजा ना दिया जाए। तो ये शिर्क नहीं है, ये शिर्क नहीं है, पुरानी आदत नहीं, ये शिर्क नहीं है। इनको चाहिए अल्लाह से कहें या अल्लाह इसको यहां वापस ना आने। हैं? अब सरकार से कहेंगे अल मदद या सरकार,
सरकार हमारी मदद करो और इसका रास्ता रोको। अब शिर्क नहीं है, और गैर अल्लाह से फरियाद दरखास्त करना ये शिर्क नहीं। तू सरकार से दरख्वास्त करे तो तेरे ईमान में फर्क नहीं आता। हम रसूलुल्लाह से दरख्वास्त करते हैं, तू शिर्क का फतवा लगाता है, कुछ तो इंसाफ कर। है क्या बताएं मियां, ये जो है ना हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, हाँ इनके जाहिर को ना देखो बातिन को देखो, ये शिर्क शिर्क करते हैं, खुद सारे शिर्क हड़प कर जाते हैं, सारे शिर्क हड़प कर जाते हैं। ये हमसे क्या, हमारे तो साथ रहे हैं ना। 1952 में तहरीक खत्म नबुव्वत चली थी पाकिस्तान में कादियानियों के खिलाफ, तो सब ने तहरीक चलाई, पकड़े गए, हम भी पकड़े गए, मैंने भी 10 महीने जेल में गुजारे कैद में, ये भी हमारे साथ, ये मौलवी सारे इनके। तो 8वें दिन मुलाकात होती थी, घर वाले आते थे मुलाकात करने, तो जब इनके मुलाकाती आते तो उनके सामने रोते थे, कोई सूरत करो हमारी रिहाई की, और फलां चौधरी से मिलो, फलां MNA से मिलो, और कोई कोशिश करो। है जब हम वापस आते थे ना मिल मिला के, तो फिर इकट्ठे तो रहते, तो फिर बड़ी वो होती थी। हम इनसे कहते थे, तुम तो कहते हो गैरुल्लाह का वसीला, गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है, अब क्यों घर वालों से कहते हो फलां के पास जाओ फलां के पास, अल्लाह से कहो ना, तुम तो कहते हो वसीला नहीं डायरेक्ट, तो अब डायरेक्ट किधर गया तुम्हारा, अब घर वालों को कहते हो फलां के पास जाओ फलां के पास जाओ, कोई रिहाई की जरूरत करो बड़ी तकलीफ मुसीबत में, और कहते छोड़ यार ये मसले बाहर चल के करेंगे, किसी तरह रिहा भी होने देना है कि नहीं। तो हम जानते हैं इनकी तौहीद और इनके तवक्कुल। बोलो तुम बताओ, जब इन पर कोई मुसीबत आती है तो क्या जरिया वसीला इख्तियार नहीं करते? बीमार हो जाते हैं तो डॉक्टर के पास जाते हैं या नहीं? और शाफी तो अल्लाह है, तो चाहिए चुप करके बीमार पड़े रहे, डायरेक्ट अल्लाह से कहें या अल्लाह शिफा दे, फिर क्यों हकीम के पास जाते? अच्छा हकीम कहता है गाय का गोश्त ना खाना, बहुत अच्छा जी। हकीम कहता है ज्यादा मुरगन घी वाली चीजें ना खाना, बहुत अच्छा जी। चावल राइस ना खाना, वहां नहीं बहस करता जी, कहां लिखा हुआ है ना खाना है? वहां फौरन कहता जी बहुत अच्छा, क्योंकि अपनी पड़ी हुई है ना, वहां नहीं बहस करता कि अल्लाह तो मना नहीं करता, आप कौन है मना करने वाले, कहां लिखा हुआ चावल ना खाओ, कहां लिखा हुआ गाय का गोश्त ना खाओ, वगैरह, बहुत अच्छा जी। और हम या रसूल कहते हैं, कहला दलील दिखाओ, ये खुद डॉक्टर के कहने पर सब कुछ छोड़ दे और सब कुछ करे, दलील की जरूरत नहीं, हमसे कहता है दलील पेश करो। समझ में आ रही है बातें? जब इन पर मुसीबत आती है फिर देखो कितने जरिए वसीले इख्तियार करते। मैं कहता हूं सबसे बड़ी बात यह है, बोलो हिदायत देने वाला कौन है? अल्लाह। तो ये दरमियान में फिर क्यों तबलीग करते फिर थे? ये कहते हैं या नहीं, हमारी तबलीग से इतने लोग नमाजी बन गए, इतने लोग नेक बन गए, इतने, तुम्हारे वसीले से ये हो सकता है? तुम्हारी वजह से बुरे नेक बन सकते हैं? तो औलिया अल्लाह के वसीले से कुछ नहीं होता? तो मियां सोचो जरा, मैं मुखालिफत नहीं फैला रहा, मैं ये बता रहा हूं कि जिन बातों की बिना पर ये हमें मुशरिक कहते हैं वो बातें ये खुद करते। तो अगर हम मुशरिक हैं तो ये भी मुशरिक, और अगर ये मुशरिक नहीं तो हमें मुशरिक ना कहें, हमें बिदती ना कहें, किस्सा खत्म हो जाए। जब हम कहते हैं तुम सलाम नहीं पढ़ते हो, ना पढ़ो, जो नहीं सलाम पढ़ता ना पढ़े, जो पढ़ता है वो कि रसूलुल्लाह पर थोड़ा एहसान करता है, ये तो अल्लाह की मेहरबानी है कि उसने हमें ये अमल बताया रहमतें बरकतें लेने के लिए, तो जो नहीं पढ़ता ना पढ़े, हमारी बला से उसका अमल उसके साथ, लेकिन वो हमें कुछ ना कहे। जो लेकिन अगर वो हमें कहेगा ये मुशरिक हैं ये बिदती हैं, तो फिर हमें जवाब देना पड़ेगा या नहीं? हमें बताना पड़ेगा कि हम मुशरिक बिदती नहीं। तो हमारा यही हाल, हम किसी पर हमला नहीं करते, हम पर जो हमले होते हैं हम उनका जवाब देते, मुदाफियाना तौर पर बयान करते हैं, हम जारहाना बयान नहीं करते। हम ये कहते हैं जिन बातों की बिना पर तुम हमें मुशरिक बिदती बनाते हो, ये बातें शिर्क बिदत नहीं, ये कुरान हदीस से साबित है। असल मतलब मफहूम बयान करो जो पिछले लोग बयान करते चले आ रहे हैं, अपनी तरफ से कुरान में पैबंद ना लगाओ, कुरान को ना बदलो, खुद अपने आप को बदलो।
इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और हकीकी मददगार समझ के तुझसे ही मदद मांगते हैं, और उसे मदद मांगते हैं तो उनको हकीकी मददगार नहीं समझते बल्कि तेरी मदद का जरिया और वसीला समझकर। लो एक बात करूं, अल्लाह मदद करता है या नहीं? तो जंगे बदर में अल्लाह ने मुसलमानों की मदद कैसे की थी, डायरेक्ट या किसी जरिए वसीले? बोलो किसके जरिए से? फरिश्तों के जरिए। अल्लाह फरमाता है युम्दिदकुम रब्बुकुम बिसलासति आलाफिम मिनल मलाइकति मुनज़लीन मुनज़लीन। अल्लाह फरमाता है युम्दिदकुम रब्बुकुम, मदद की तुम्हारी तुम्हारे रब ने बिसलासति आलाफिम मिनल मलाइकति, 3,000 फरिश्तों के जरिए वसीले से जिनको अल्लाह ने नाजिल किया। तो मदद अल्लाह ने बोलो बराए रात डायरेक्ट की या फरिश्तों के वसीले से? तो आप फरिश्तों को दरमियान में क्या कहोगे, वसीला कहोगे या नहीं? तो मालूम हुआ अल्लाह मदद करता है तो वसीले से करता। पूछो इनसे कि कुरान की आयत है या नहीं, अल्लाह ने किस तरह मदद की बोलो, फरिश्तों के जरिए और वसीले। जान कौन निकालता है, अल्लाह निकालता है या नहीं? तो डायरेक्ट निकालता है या मलकुल मौत के वसीले? तो ये वसीले के कायल नहीं है। जब इजराइल आएगा तो इनको कहना चाहिए जा वापस जा, हम तेरे जरिए से नहीं जान निकलवाएंगे, अल्लाह को भेज। डायरेक्ट मौलाना साहब बैठे हैं, पूछो इनसे जब पेट में बच्चा कितने दिनों का होता है तो अल्लाह एक फरिश्ते को भेजता है रूह देकर, तो वो मां के पेट में फरिश्ता अंदर जाके बच्चे में रूह डालता है, क्यों मौलाना? ठीक है, अल्लाह रूह डालता भी फरिश्ते के वसीले से, निकालता भी फरिश्ते के वसीले है। तो मियां जरिया वसीला मांगना पड़ेगा। हम जो मदद मांगते हैं अंबिया औलिया से तो उनको हकीकी मददगार नहीं अल्लाह की मदद का जरिया वसीला समझ के हकीकी मददगार अल्लाह को ही मांगते। तो इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन का मतलब क्या हुआ, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तेरे सिवा किसी को माबूद नहीं मानते, और माबूद मानकर हकीकी मददगार समझकर तुझसे ही मदद मांगते हैं, दूसरों को ना माबूद मानते हैं ना हकीकी मददगार बल्कि तेरी मदद का जरिया और वसीला। ये सही मफहूम है, अगर इनका मफहूम लो तो ना ये बचते हैं ना इनका कोई बड़ा बचता है, और ना नबी बचते हैं ना वली बचते। मैंने अपनी किताब राह हक में इसको बहुत खोल कर बयान किया। चलिए आगे चले, यहां तक तो ही अल्लाह ताला की तारीफ। आगे बंदा दरख्वास्त पेश करता है एहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला। अब सीधा रास्ता कौन सा है, अगर अल्लाह आगे ना बयान करता तो बड़ी मुश्किल पेश आनी। हर एक ने कहना था सीधा रास्ता वही है जिस पर मैं हूं। अल्लाह फरमाता है ईमान वालों यूं कहो सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, ऐ अल्लाह उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तूने इनाम किया है। मालूम हुआ रास्ता सीधा उनका है जिन पर अल्लाह ने इनाम किया है। अब अल्लाह से ही पूछिए कि ऐ अल्लाह तूने किन पर इनाम किया है, नहीं तो बड़ी मुसीबत पड़नी थी। इन्होंने कहना था नहीं फलाने पर इनाम किया, देखो उसके पास 10 करोड़ रैन उस पर अल्लाह का इनाम, फलाने के पास ये है नहीं। आओ अल्लाह से पूछिए कि ऐ अल्लाह तूने इनाम किन लोगों पर किया है। अल्लाह फरमाता अनाम अल्लाह अलैहिम मिनन नबियीना वस्सिद्दीकीना वस्सुहदाई वस्सालिहीन, जिन पर अल्लाह ने इनाम किया है वो अंबिया है, सिद्दीकीन है, शोहदा है और सालेही। तो सीधा रास्ता किनका है, औलिया अल्लाह का, सालेहीन औलिया अल्लाह, शोहदा सिद्दीकीन अंबिया, उनका रास्ता सीधा रास्ता।
तो बोलो सहाबाए किराम अंबिया इन सब के अकीदे नजरिए क्या थे हैं? इनके अकीदे क्या थे? हुजूर ने हमें क्या तालीम दी है? सहाबा के क्या अकीदे थे? बोलो सहाबा जब भी कोई मुश्किल मुसीबत पेश आती थी हुजूर की बारगाह में जाते थे या नहीं? जाकर फरियाद करते थे, मुरादे मांगते थे। उदैबिया के मकाम पर पानी खत्म हो गया, हुजूर की बारगाह में गए, या रसूलल्लाह पानी नहीं, पीना भी है, प्यास भी बड़ी शिद्दत की लगी हुई है, वुजू करने के लिए भी पानी नहीं। तो हुजूर ने यह नहीं फरमाया कि तुम मेरे पास क्या लेने आए, जाओ डायरेक्ट अल्लाह से मांगो है? मैं भी तो तुम्हारे जैसा एक इंसान हूं, मुझे भी पानी की जरूरत है, जाओ ढूंढो कहीं से, मिल गया तो मुझे भी थोड़ा सा देना। नहीं, हुजूर ने फरमाया को बर्तन लाओ, बर्तन पेश किया गया। फवज़ा अन्नबियो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदहु फिर रकवते, हुजूर ने उस बर्तन में अपना हाथ रख दिया। फजाल अल्माउ यफूरो बैना सादयाहु काम सालिलो यून। सहाबा कहते हैं हुजूर की पांचों उंगलियों से पांच चश्मे जारी हो। फरमाया आओ भाई, ओ प्यासो आओ पियो, मशकीदे भरो, उंगलियां हैं फैज पर। आला हजरत फरमाते उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर। उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर। नदियां पंजाबे रहमत की है जारी वाह वाह, नदियां पंजाबे रहमत की है जारी वाह वाह। मदीने में कहत पड़ गया, बारिश नहीं होती, बारिश नहीं होती। हुजूर जुमा पढ़ने के लिए मस्जिद में तशरीफ लाए, एक अरबी गांव का रहने वाला खड़ा हो गया, कहने लगा हला कल माल, यार सुल्ला हमारा माल इलाक हो गया, बार हुजूर तिनका नहीं है कि बकरियां खा ले, भेड़ों बकरियों ऊंटों के खाने के वास्ते कोई सब्जा चारा तो क्या, तिनका भी नहीं रह गया, कितना अरसा हो गया बारिश नहीं हुई, कुछ होगा ही नहीं। आह कुर्बान जाए उस मांगने वाले के, उसने एक लफ्ज कहा, कहता है वलैसा लना इल्ला इलैका, वलैसा लना फिरारना इल्ला इलैका। या रसूल अल्लाह तेरी बारगाह के सिवा कौन सी बारगाह है जहां जाकर सवाल करे, कहां जाए? वलैसा लना, हमारे लिए और कौन सा दरबार है जहां जाकर फरियाद करे, एक आपकी बारगाह है। तो हुजूर मेहरबानी करो, तो हुजूर ने ये नहीं फरमाया तू मुशरिक हो गया है, मेरे से सवाल कर रहा है, मैं क्या कर सकता हूं। सहाबा कहते हैं जब उसने ये कहा ना, ऐसे अंदाज से कहा कि सरकार की रहमत जोश में आ, हुजूर ने हाथ उठा दिए। सहाबा कहते हैं जब हुजूर ने हाथ उठाए, आसमान पर बादल का कहीं टुकड़ा नहीं था, बड़े जोर की धूप, जुमे का वक्त, इधर से हुजूर के हाथ उठे, चारों तरफ से काली काली बदलियां उठी, बारिश शुरू हो गई। सहाबा कहते हैं हम जुमा पढ़कर वापस घर में गए तो बारिश में भीगते हुए गए, रात आ गई बारिश हो रही है, सनीचर का दिन बारिश हो रही है, इतवार की रात, इतवार का दिन, पीर की शब पीर का दिन, मंगल की शब मंगल का दिन, बुध की शब बुध का दिन, जुमे रात की शब जुमे रात का दिन, जुमे की सब जुमे का दिन बारिश हो रही, दूसरा जुमा आ गया बारिश हो रही है। हुजूर मस्जिद में आए, सहाबा कहते हैं हम अपने कपड़े उठाकर गलियों में पानी, हम मस्जिद में पहुंचे। जब हुजूर मिंबर पर बैठे खुतबा पढ़ने के लिए तो वही अरबी जिसने पिछले जुमे सवाल किया था वो फिर खड़ा हो गया, कहने लगा या रसूल अल्लाह पहले उस तरह मर चले थे के होती नहीं थी, अब इस तरह मर चले हैं बंद नहीं होती। पहले तो मर चले थे कि होती नहीं थी, अब मर चले हैं बंद नहीं होती। बोलो पहले बारिश कौन बरसाता था,
अल्लाह, और अब कौन बरसा रहा था? अल्लाह, अब भी अल्लाह ही बरसा रहा, मगर पहले कोई घंटा बारिश हो गई, दो घंटे हो गई, कभी हो गई, कभी बंद हो गई, मुसलसल नहीं होती, अब मुसलसल हो रही है। क्यों? पहले अल्लाह बारिश बरसाता था अपनी मर्जी से, अब बरसाई थी महबूब की मर्जी, महबूब के कहने से बरसाई। तो अल्लाह फरमाता है, महबूबा तूने कहा तो बरसाई है, बंद भी तेरे कहने पर ही करूंगा। वो कहेगा यार जुल्ला मर चले, बंद ही नहीं हो रही। हुजूर ने फरमाया तू जो कहता था कि बाहर कुछ नहीं है, तो अब जरा होने दे ना, ताकि नाले नदियां बह जाएं और जंगल भर जाएं और सब्जा ही सब्जा हो जाए, चारा ही चारा हो जाए। उसने कहा हुजूर हमारे मकान भी तो देखी, हमारे मकान कच्चे हैं, गिर गए, कुछ गिरने को आए हैं। तो हुजूर ने फरमाया क्या चाहता है, बंद हो जाए, कुर्बान जाइए उनके अकीदे। उसने कहा या रसूलल्लाह ऐसा करो कि बारिश हमारे मकानों पर ना हो, बाहर खेतों जंगलों में होती रहे। कमली वाले ने हाथ उठाए और हाथ उठाकर कहा अल्लाहुम्मा हवालैना लालैना। सही बुखारी की हदीस है, यूं उंगली फेरी, मौला बादल हम पर ना बरसे, हमारे इर्द गिर्द बरसे, इधर उंगली फिर रही है उधर बादल फट रहे हैं। सियाबा कहते हैं हम जुमा पढ़ के अपने मकानों की छतों पर चढ़े, हमने देखा कि हमारे मकानों पर एक बूंद नहीं गिर रही थी और बाहर जंगल में मूसलाधार बारिश हो रही थी। किधर जाते थे सियाबा? हुजूर की बारगाह, जंगे ओहद में हजरत कतादा की आंख में तीर लगा, तौबा तौबा, जंग और तीर, जानते हो कैसे तीर होते थे? दोनों तरफ से उनकी तेज धार और इतने बड़े बड़े वजनी तीर छोड़ते, आंख जैसे नाजुक उजम में तीर लगा, आंख ऐसी फूटी कि ये आंख का ढेला जो है ना अंदर, ये अपनी जगह से निकलकर उनकी दाढ़ी पर आ गया। आंख का ढेला पुतली, ये अपनी जगह से निकलकर दाढ़ी पर आकर लटक गया। उनका ईमान देखो, हजरत कतादा कहने लगे मुझे हुजूर की बारगाह में ले जाओ। सियाबा ले आए, हुजूर ने जब हालत देखी, आहा, हुजूर ने फरमाया कतादा अगर सब्र करो तो जन्नत मिलेगी, और अगर तुम चाहो तो मैं दुआ करूं कि अल्लाह तुम्हारी आंख ठीक कर दे। दोनों में से कौन सी चीज चाहते हो? जन्नत मिलेगी अगर सब्र करो तो, आंख रहने दो इसी तरह ही, जन्नत मिलेगी, और अगर चाहते हो तो मैं दुआ कर दूं, कुर्बान जाइए उनके अकीदों। उन्होंने कहा हुजूर जन्नत भी दिला दीजिए, आंख भी ठीक। हुजूर मेरा ईमान है आप दोनों चीजें दिला सकते हैं, जन्नत भी और आंख भी। ओए होए होए, जरा मोहब्बत वालों बात सुनना, ओए सियाबा के अकीदे देखो। सियाबी कहने लगे यार रसूलल्लाह जब मैं ये बात पढ़ता हूं ना, कैसी प्यारी बात है, अहले मोहब्बत फड़क जाते, जरा देखो। उनका यार रसूलल्लाह मैंने शादी की है, मेरी बीवी बड़ी खूबसूरत, तो हुजूर अगर मेरी आंख इस तरह हो गई ना तो वो मुझे पसंद नहीं करेगी, उसको मैं अच्छा नहीं लगूंगा, मेरी आंख ठीक कर दीजिए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने वो आंख से निकला हुआ ढेला हाथ से पकड़कर अंदर रख दिया और हाथ से इस तरह दबाए रखा थोड़ी देर। जब हाथ उठाया, हजरते कतादा कहते हैं खुदा की कसम मेरी आंख ऐसी दुरुस्त थी कि गोया दुखी ही ना हो, जैसे कि निकली ही नहीं। नहीं नहीं और सुनो, अभी आगे चलो। हजरत कतादा फरमाते हैं जब मैं बूढ़ा हो गया तो वो मेरी आंख जो नहीं फूटी थी उससे मुझे कम नजर आता था, थोड़ा नजर आता था, और जो रसूलुल्लाह ने अपने दस्त मुबारक से सही की थी उससे मुझे पूरा नजर आता था। क्यों भाई, जाते थे सियाबा या नहीं? हम भी इसी तरह सरकार की बारगाह में जाते,
मैं बड़ा वक्त हो गया मुझे तकरीर करते हुए, 2.5 घंटे हो गए, वरना मैं आपको बताता जाऊं सहाबा जो भी बात होती थी हुजूर की बार। रमजान शरीफ का महीना, एक बात सुन लो, रमजान शरीफ का महीना रोजा रखा हुआ, बात इशारे से करूंगा, रोजा रखा हुआ रमजान का महीना, एक सहाबी अपने घर में कुर्बत कर बैठे, समझ गए, बीवी से कुर्बत कर बैठे, रोजे की हालत में, रोजा फर्ज रमजान शरीफ का, फिर क्या किया हुजूर की बारगाह में, या रसूल अल्लाह मुझसे ये फेल हो गया, अब क्या कर, फरमाया बर्दा आजाद कर, जो जुर्म तूने किया उसका कफारा यह है कि एक बर्दा, एक गुलाम खरीद के आजाद कर। उसने कहा ला अस्ततीयो, हुजूर मैं इसकी ताकत नहीं रखता। फरमाया 2 महीने के लगातार रोजे रख, अगर बर्दा आजाद नहीं कर सकता तो 2 महीने के लगातार शहरैन मुतताबिअैन लगातार, अगर 40 रोजे रख लिए एक छूट गया फिर पैसे रखने पड़ेंगे, 50 रख लिए एक छूट गया फिर पैल से। उसने कहा जी 30 ही नहीं रख सका तो 60 किधर से रखूंगा, लाजती हुजूर इसकी भी ताकत नहीं है। फरमाया अगर इसकी भी ताकत नहीं तो 60 मिस्कीनों को 2 वक्त का खाना खिला दे, 60 मिस्कीनों को 2 वक्त का खाना खिला। उसने कहा हुजूर इसकी भी ताकत नहीं, गरीब हूं। अगर उनका ये अकीदा होता कि इनका इख्तियार कुछ नहीं तो पहली बात पर ही ना बोलते, जानते थे ये मालिक और मुख्तार, हुजूर 60 मिस्कीनों को खाना खिलाने की भी ताकत नहीं। फरमाया बैठ जा। थोड़ी देर गुजरी, एक सहाबी खजूरों की टोकरी भरी हुई, इतनी खजूरें हदिया तन लाए, या रसूलल्लाह ये हदिया आपकी खिदमत में लाया हूं खजूरों का। हुजूर हदिया कबूल फरमाते थे, हुजूर ने कबूल फरमा लिया। फरमाया है ना साहिल भाई वो किधर गया, ओ साहिल किधर गया जो रोजा तोड़ बैठा है। उसने कहा जी बैठा हूं। फरमाया इधर आ, ले ये खजूरें ले जा और मदीने शरीफ के गरीब मिस्कीन लोगों में जाकर तकसीम कर दे, तेरे गुनाह का कफारा हो जाए। खजूरें ले जा मुझसे, जा जाके तकसीम कर दे और कुर्बान जाए उनके अकीदों के, उनके नाज और न्याज के। सहाबी ने खजूरों की टोकरी ले ली, कहने लगा या रसूल अल्लाह आपने फरमाया गरीबों मिस्कीनों में तकसीम कर दे, मदीने में मेरे जैसा गरीब मिस्कीन ही कोई नहीं, तो हुजूर मैं खुद ही रख लूं अपने घर ही, हुजूर हम खुद ही रख लें क्योंकि मेरे जैसा कोई मिस्कीन ही नहीं है। ये हंसना अल्लाह कबूल फरमाए, जब उसने ये कहा हुजूर भी हंस पड़े। सही बुखारी के अल्फाज हैं, फदाहे कन्नबियो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हत्ता बदत नवाजिज़ुहु, सरकार इतना हंसे कि आपकी दाढ़ी नजर आ। सरकार का हंसना अक्सर तबस्सुम होता था, बहुत ज्यादा हंसते तो दांत और दाढ़े, उसकी बात पर इतना हंसे कि पहले मैंने कहा बर्दा आजाद कर, गुलाम आजाद कर तो ताकत नहीं, 60 रोजे रख ताकत नहीं, 60 मिस्कीनों को खाना खिला ताकत नहीं, अब खजूरें भी मैं दे रहा हूं जो मुझे हदिया मिली है कि जा जाके गरीबों को तकसीम कर दे, वो भी खुद ही रखना चाहता है। तो सरकार हंस पड़े लेकिन कुर्बान जाए, जिसकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत 14वीं सदी के मुजद्दिद हैं, जिन्होंने इश्क़े रसूल को, इश्क़े रसूल का सबक दिया, दीन हक को जिंदा किया। जिसकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े उस तबस्सुम
की आदत पे लाखों सलाम। हुजूर हंस पड़े और हंसते हंसते क्या फरमाया, सही बुखारी शरीफ के अल्फाज, फरमाया फजहब वाते मोह आहला का, ओ जा अपने ही घर वालों को खिला दे, तेरा कफारा हो गया। क्यों भाई, सियाबा के अकीदे सुन रहे हो, चौदहवीं सदी के सड़े हुए अकीदे होते तो कहते इनको कोई इख्तियार नहीं, ये कुछ नहीं कर सकते, ये तो हमारे ही जैसे इंसान, इन्होंने किताबों में लिखा है, हुजूर किसी को नफा नुकसान नहीं पहुंचाते। लेकिन सरकार ने फरमाया हाजा नका बला ले गई रे का, ये हुक्म तेरे वास्ते है, तेरे सिवा किसी और के वास्ते नहीं, बड़ा सारे ही कल रोजा तोड़ के आ जाए और खजूरों की टोकरियां मांगे। फरमाया हादा नका वला ले गए रे का, ये हुक्म तेरे वास्ते, तेरे सिवा किसी और के वास्ते नहीं। बोलो आज रमजान के महीने में कोई ऐसा फेल करके हजरत मौलाना खतीब साहब के पास आ जाए तो मौलाना क्या फरमाएंगे, मौलाना फरमाएंगे बर्दा आजाद करो, वो कहेगा जी ताकत नहीं। फरमाएंगे अच्छा 60 रोजे रखो पै दर पै, वो कहेगा जी नहीं रख सकता। तो फरमाएंगे 60 मिस्कीनों को 2 वक्त का खाना खिलाओ, अगर वो कहे मैं नहीं खिला सकता, क्यों हजरत आगे क्या फरमाएंगे आप, आगे खत्म, हम आगे कुछ नहीं कह सकते, हमारे इख्तियार में नहीं है। हम कहेंगे फिर तेरा मामला अल्लाह के सपुर्द, अल्लाह तुझसे निपटेगा, तुझे इस जुर्म की सजा मिले। लेकिन सरकार ने अपने इख्तियार से, वो अल्लाह के दिए हुए इख्तियार से कर्म किया। मानना पड़ेगा हुजूर मालिक व मुख्तार है, जो चाहे करे। और दूसरी तरफ से सहाबा किराम का अकीदा कि जब कोई बात होती थी हुजूर की बारगाह में जाते। मेरी किताब पढ़ के देखो जिक्र जमील, अफसोस हवाई जहाज पर ज्यादा वजन नहीं ला सकते, मैं थोड़ी सी किताबें साथ लाया था, 5-5 नुस्खे वो दोस्तों ने ले ली। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 20 के करीब किताबें लिखी और कुरान हदीस के ठोस दलाइल से अपने मसलक की अकानियत को पेश किया और इनके परखचे उड़ाए। ये जो शिरक शिरक करते फिरते हैं, इनका वो गत बनाइया इनकी कि याद रखें। लेकिन मैं एक बात जरूर करूंगा, चाहे किसी को गुस्सा लगे, आप हजरात 11वीं शरीफ करते हैं, मीलाद शरीफ करते हैं, बड़े बड़े सेठ मेहमान हजरात 100-200 आदमी इकट्ठे हो गए, मुर्गे खा लिए, राइस खा लिए, आइसक्रीम खा ली और अपना पेट भर लिया, चटखारे ले लिए, समझ लिया दीन का हक अदा हो गया है। इससे नहीं काम बनेगा, मिलाद भी करो, 11वीं भी करो, खाने भी करो, मगर उसके साथ साथ दीन की खिदमत के लिए कोई और भी कदम उठाओ। क्या सुन्नियों में मालदार नहीं है, हैं? उनके जो लाखों रुपया खर्च करते हैं तुम क्यों नहीं करते हो? खुदा तुमसे कयामत के दिन पूछेगा कि हमने तुम्हें माल दिया था, तुमने हमारे दीन के लिए क्या किया? हमें अल्लाह ने इल्म की दौलत दी है, जितनी भी दी है, हम खर्च कर रहे हैं या नहीं? ना अपनी जान को देखते हैं, ना सेहत को देखते हैं, ना वक्त को देखते हैं, बयान कर रहे हैं, हम खर्च कर रहे हैं। तुम्हें अल्लाह ने दौलत दी है, तुम उस दौलत को खर्च करो, हम खिदमत करें क्या? मैं अपनी किताबों का अंग्रेजी में तर्जमा करवा देता हूं, पाकिस्तान छपवा देता हूं, तुम उनको यहां इंतजाम करो, जिनको अल्लाह ने लाखों करोड़ों दिए हैं वो किताबें लेकर मुफ्त तकसीम करें। है? वैसे नुकसान हो जाता है तो बर्दाश्त करते हो या नहीं? चोरी हो जाए, एक्सीडेंट हो जाए, कुछ और हो जाए, बर्दाश्त करते हो? अगर इस तरह अल्लाह की राह में खर्च करोगे अल्लाह बेशुमार बरकत देंगे। एक शख्स का भी अकीदा तुम्हारी वजह से दुरुस्त हो गया, बख्शिश के लिए अल्लाह फजल कर दे। फिर कहते हो ये बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ेंगे क्यों नहीं, वो तो दिन रात लगे हुए, वो तो घर घर जाती है, तुम महीने के बाद मुर्गी खा के बस अपना समझते हो हक अदा हो गया। नहीं, इसके साथ साथ तुम्हें कुछ और भी करना पड़ेगा। मैं सारे साउथ अफ्रीका में फिरा हूं, जहां जहां भी मैं गया, मैंने मस्जिदों के अंदर जाके देखा है
इनकी किताबें पढ़ी, जगह जगह इन्होंने अपनी, एक किताब हमारी सुन्नियों की मैंने नहीं देखी। ये जो नौजवान लड़के हैं इनको क्या पता है, ये जो पुराने हैं इनको तो अभी कुछ पता है। ये नौजवान जो है नई नस्ल, इनकी मिसाल ऐसी है जैसे जमीन, खाली जमीन, उसमें जो बोया जाएगा वही उग पड़ेगा। तो अपने मसलक की किताबें उनको बांटो, उनको तकसीम करो, इसमें पैसा खर्च करो, लोगों के ईमान की और अकायद की इस्लाह का बाइस बनो। अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। ऐसे नहीं काम बनता। उलमा बुलाओ अहले सुन्नत के, उनको मस्जिदों में इमाम रखो, अहले सुन्नत के इमाम हो, वो दिन रात तबलीग करे, किताबें लिखो, अपने मसलक को पेश करो कुरान और हदीस की रोशनी में, उसको पेश करके छापो, एक एक मसला लिख दो, बड़ी मोटी किताबें नहीं, क्योंकि आजकल लोगों को फुर्सत नहीं है इतनी मोटी किताब पढ़े। एक मसला, अंगूठे चूमने का मसला, यार सूल्ला कहने का मसला, नजरों नियाज का मसला, जिन मसलों की वजह से ये हमें काफिर मुशरिक मिलती बनाती, एक एक पैम्फलेट इंग्लिश में छापो और मुफ्त तकसीम करो, मस्जिदों में रखो, लोगों को दो, हजारों लोगों के अकीदे दुरुस्त हो जाएंगे। जब तुम कुछ नहीं करोगे, वो घर घर जाके फिर तबलीग करेंगे, लोगों को बताएंगे, तो फिर उन्हीं का ही मसलक फैलेगा। और जमात बनाओ, मसलन पूरे दर्पण शहर में एक जमात बनाओ, जितने सुन्नी ख्याल के लोग हैं सही अकीदा, उन सबके नाम लिखो, तुम्हें पता चले पूरे दर्पण में हमारे पक्के सुन्नी कितने हैं, और हसबे तौफीक उनको चंदा लगाओ कि भाई तू एक रैन महीने का दिया कर, जो एक रैन नहीं दे सकता वो हाफ रैन दे दे, कोई दो रैन फंड इकट्ठा करो, छोटे छोटे पैम्फलेट छाप कर मुफ्त तकसीम करो, मस्जिदों में रखो, बच्चों को दो, ताकि वो पढ़े और उनके अकीदे दुरुस्त हो और उनको असल हकीकत का पता चले। महीने के बाद अगर एक रैन आप अल्लाह की राह में दे देंगे अपने दीन की खातिर, तो कोई कमी नहीं होगी, अल्लाह दुनिया में भी बरकत देगा, आखिरत में भी देगा। अपनी अंजमन बनाओ, उसके जरिए से हर महीने एक पैम्फलेट छापो, तबलीग का सिलसिला, तब अशाद का सिलसिला करोगे तब बात बढ़ेगी, वरना तो फिर आहिस्ता आहिस्ता आपका याद रखना, मस्जिदों पर भी उनके कब्जे हो जाएंगे, मसलक भी उन्हीं का ही होगा, तुम्हारे मौलवियों को वो आने भी नहीं देंगे, रुकावटें पैदा करेंगे, अगरचे अल्लाह ताला से सब कुछ करने वाला ये क्या कर सकते हैं, लेकिन मैं एक बात बताता हूं, ये आलम असबाब है, तुम्हारे मौलवियों को ये अपनी मस्जिदों में तकरीरें नहीं करने देते। मौलाना नईमी को, मौलाना रेहान रजा को रोका या नहीं कई मस्जिदों से? तो तुम समझते नहीं हो, तुम्हारे वाला मां को ये अपनी मस्जिदों में तकरीर तक नहीं करने देते, तुम अपनी मस्जिदों में इनको क्यों आने देते हो? है तो सही बात, मगर मानो अमल करो तो है ना। तो देखो, हमें तो इस बात की परवाह नहीं कि फिर आए या ना आए, हमें पाकिस्तान में भी फुर्सत नहीं, लेकिन हम बात सच्ची कर रहे हैं, जिसके पास सच होता है वो कभी नहीं घबराता। मेरे पास हक है, मेरे पास दलाइल है, मुझे किसी से घबराने डरने की क्या जरूरत है? अगर कोई कहता है कि मैं गलत कहता हूं, या मैंने कोई हदीस गलत पढ़ी है, या मतलब गलत बयान किया, मेरे सामने आ जाए, ठीक है या नहीं? तो मैं आपको बता रहा हूं कि आप अपने दीन की हिफाजत करें, अपने ईमान की हिफाजत करें, अपने अकीदे की हिफाजत करें, दूसरों के ईमान और अकीदों की भी हिफाजत का सबब बनो, अल्लाह ताला तुम्हें दुनिया और आखिरत में अजर व सवाब देगा। तो हम कहते हैं या अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला। जो रास्ता सहाबाए किराम का है, जो औलियाए किराम का है, वो वही है जो हमारा अहले सुन्नत का है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह दलाइल से साबित कर सकता हूं कि हमारा अकीदा वही है जो सहाबा का था, जो सलफ सालेहीन का था। मैंने कराची में 20 साल हो गए मुझे चैलेंज करते हुए, यहां भी मैंने दरबन में कई जगह तकरीरों में कहा, एक हमारा अकीदा साबित कर दो जो सलफ सालेहीन के अकीदे के खिलाफ हो, हम तौबा करने के लिए तैयार, नहीं तो हम साबित करते हैं तुम्हारे बहुत से अकीदे गलत है सलफ सालेहीन के खिलाफ। तो जब हम हक पर हैं, तो हमें हक को फैलाने के लिए कोशिश करनी चाहिए। तो हम कहते हैं या अल्लाह उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तूने इनाम किया, और जिन पर तेरा गजब हुआ
غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, جن پر تیرا غضب ہوا اور جو گمراہ ہوئے ان کے رستے پر نہ چلا. تو جن پر غضب ہوا وہ یہودی ہے, جو گمراہ ہوئے وہ نصارہ ہے, اور قیامت تک جو ان کی روش پر چلیں گے وہ بھی انہی کے زمرے میں. یہودی کیا کرتے تھے؟ انہوں نے تورات شریف سے نبی کریم کے اوصاف چھپائے, حضور کی نعت کو چھپایا, حضور کے اوصاف نکالے. تو جو حضور کے اوصاف چھپاتے ہیں وہ یہودیوں کے طریقے پر ہیں, حضور کی نعت حضور کے اوصاف چھپاتے ہیں. یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کو خدا کا بیٹا قرار دیا, اپنے نبیوں کو ناحق قتل کیا, اللہ کی نافرمانیاں کی. نصارہ نے شرک کیا, عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا قرار دیا. تو اللہ فرماتا ہے کہ مجھ سے یوں دعا کرو کہ یا اللہ جو تیرے پیارے ہیں ان کے رستے پر ہمیں چلا, اور جن پر تیرا غضب ہوا جو گمراہ ہو گئے ان کے رستے پر. تو جو سلف صالحین اولیاء اللہ کا سلسلہ چلا رہا ہے یہی حق ہے, اس پر قائم رہو. اللہ مجھے اور آپ کو قائم رکھے. ادب سے صلاۃ و سلام. آج تو 3.25 بیان ہو گیا, حالانکہ دن کو بھی تقریر کی. کیا کریں, ابھی صحت اجازت نہیں دیتی, ورنہ ایک زمانہ وہ تھا کہ میں تقریر کرتا تھا تو نہ مجھے کوئی ہوش ہوتی تھی نہ سننے والوں کو, فجر کی اذان ہو جاتی.